everyone. Good afternoon, everyone. Myself, Dr. Santh Kumar Verma. I will discuss the precipitation titration from pharmaceutical analysis. So, first, I want to discuss what are the analytical techniques which we used in the analysis of any analyte or pharmaceutical substance. So, analytical techniques basically classified into five types. First one is chemical method, which includes volumetric and gravimetric method. And the second one is the instrumental method. And the third one is the chromatographic method. And the fourth one is microbiological method. And the fifth one is the method which include the radioactive materials, like radioactive methods. In first method, which include chemical method, it can be divided into two parts. First one is volumetric and second one is gravimetric. In volumetric method, we use the volume of any analyte to measure its concentration or amount. In gravimetric method, we usually measure the weight of a substance to calculate, to estimate the concentration of amount of analyte, of any analyte. The volumetric method can be further, it may be oxidation reduction titration, which involve acid base. Next, precipitation titration, which involve precipitate. Next, complexometric titration, which involve formation of complex. Next, non-aqueous titration, which basically perform in non-aqueous solvent. So these are classified into different types, and the second one is gravimetric, and the next category is of analysis, which generally use the instrumental method of analysis. Instrumental method of analysis involve number of techniques, which include electrical method, such as potentiometry, polarography, conductometry, and other number of instrumental methods are available, polarography. And the third technique which you use for the analysis is chromatography. Chromatography, it is different type, TLC, HPLC, HPTLC. And the fourth one method is microbiological method, which is used for the assay of antibiotic. And the fifth method is radioactive method, like RIA, radioimmunoassay, which is used for the assay of drugs and other analytes. So here in this lecture, I will discuss about the precipitation titration. Means the precipitation is used to analyze the concentration of or amount of unknown substance. These are the contents of today's presentation: introduction to precipitation titration, general principle and theory, and next, these are the methods to determine the end points of the titration, which are Mohr method, Bollard method, Fasan method, and applications of all these methods in analysis of any analyte. So first I want to discuss the titration. This is it is volumetric, it is a type of volumetric analysis. Earlier I told that it is a type of volumetric analysis. Then we need a volume to titrate. We need a volume to titrate. We need two substances, one is standard and one is analyte.
for the any of the titration. So titration, it is also known as titrimetry or volumetric analysis. It is a common laboratory method of quantitative chemical analysis to determine the concentration of an identified analyte. Identified means which structure is known. You know which substance is this. Either if you don't know which substance is this, you go for the instrumentation technique. So if you know which substance is this, then you can use the titrimetric technique to analyze the substance. So there are two substances, a reagent termed as titrant or titrator, is prepared as a standard solution of known concentration of volume. So standard, there is need of two things. One is standard solution and other is analyte. The standard solution is known as titrant or titrator. The second name of standard solution is titrant or titrator. The titrant reacts with a solution of analyte. So this standard solution is titrated, is used to titrate the concentration or amount of unknown substance, which is known as analyte. So analyte is also termed as titrant. In titration, analyte is termed as titrant and the standard solution is termed as titrant or titrator. So the volume of titrant that reacts with the analyte is termed as titration volume. So here we can see that in titration, the titration, volumetric titration is also known as titrimetry, and we need two things. One is a standard solution and which is known as titrant or titrator, and the second one is analyte, which is also known as titrant. And the volume which consumed is known as titration volume. So this is the figure for the titration. आप देख सकते हैं कि इसमें हमने व्यूरेट लिया है और एक कोनिकल फ्लास्क लिया है. अब जो कोनिकल फ्लास्क लिया है और आप जो स्टैंडर्ड सॉल्यूशन है वो कहाँ रखेंगे, वो आप व्यूरेट में रखेंगे, और जो आपका अननोन सॉल्यूशन है वो आप कोनिकल फ्लास्क में रखेंगे. अब दूसरी चीज है कि ये जो टाइट्रेंट है वो हम उसकी एनालिसिस कर रहे हैं, एनालाइट की एनालिसिस कर रहे हैं अगेंस्ट ए स्टैंडर्ड सब्सटेंस. तो इन कैसे निकालेंगे कि हमारा एनालाइट कितना है, तो उसके लिए हमें इन दोनों रिएक्शंस का, जो रिएक्शन हो रही है, जैसे यहाँ पर प्रेसिपिटेशन हो रहा है, तो जब प्रेसिपिटेशन हो जाए कंप्लीट, तो जैसे प्रेसिपिटेशन हो जाएगा उसको बोलेंगे एंड पॉइंट. तो एंड पॉइंट डिटरमाइन करने के लिए हम क्या यूज करेंगे, हम एक सुटेबल इंडिकेटर यूज करेंगे. वी विल यूज अ सुटेबल इंडिकेटर टू डिटरमाइन द एंड पॉइंट व्हिच विल इंपार्ट द कलर. उस कलर से हम पता करेंगे कि ये दोनों का जो एनालाइट और जो स्टैंडर्ड सॉल्यूशन हमने यूज किया है उन दोनों का इक्विवेलेंस बराबर हो गया है. मतलब दोनों का कंसंट्रेशन नहीं कह सकते, इक्विवेलेंस बराबर हो गया. इक्विवेलेंस को हम आगे डिस्कस करेंगे. तो अब देखो, जो एक चीज इंपॉर्टेंट होता है कि जो ब्यूरेट है, ब्यूरेट में हमें कैसे वॉल्यूम को देखना है. तो ये पिक्चर शो कर रहा है, दिस पिक्चर इज शोइंग दैट अगर हमारा कलरलेस लिक्विड है, आई एम रिपीटिंग, अगर हमारा जो लिक्विड है वो कलरलेस लिक्विड है तो हम उसका लोअर मेनिस्कस देखेंगे ब्यूरेट में, और ब्यूरेट को अपने आई के लेवल से रख के देखेंगे. वी पुट द ब्यूरेट एट अवर आई लेवल और वहां से देखेंगे अगर हमारा कलर्ड लिक्विड है ब्यूरेट में. जैसे हम KMnO4 ले लेते हैं जो कलर्ड है, अगर कलर्ड लिक्विड है तो हम वहां पर अपर मेनिस्कस को देखेंगे. तो आपने देखा कि हमें दो चीजें चाहिए टाइट्रेशन कराने के लिए, एक स्टैंडर्ड सॉल्यूशन और एक एनालाइट. वी विल टेक द स्टैंडर्ड सॉल्यूशन इन ब्यूरेट एंड एनालाइट इन कोनिकल फ्लास्क
And to detect the end point of titration, we will use a indicator, a suitable indicator. So, as we know, we are discussing about the precipitation titration. So, सबसे पहले precipitate क्या है? Precipitation is the formation of solid in a solution. Solid formed is called the precipitate. जो solid बन रहा है उसको हम precipitate कहेंगे. अब ये precipitate ionic भी हो सकता है. Precipitation is the process in which there is combination of ionic species to form insoluble product. This product is called as precipitate and the phenomenon is known as precipitation. तो जो हमारा precipitate बनेगा वो ionic हो सकता है. जैसे मान लीजिए हमने precipitation करा रहे हैं हम आप NaCl और AgNO3 का, सिल्वर नाइट्रेट और NaCl का, तो AgCl का प्रेसिपिटेट बनेगा व्हाइट प्रेसिपिटेट. तो ये व्हाइट प्रेसिपिटेट, दिस इज आयनिक प्रेसिपिटेट. नेक्स्ट, तो दिस फिगर इज शोइंग द प्रेसिपिटेट ऑफ डिफरेंट कलर. नेक्स्ट, प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन. अब हम बात करेंगे कि व्हाट इज प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन. प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन है क्या? Precipitation titration is a titrometric method which involves the formation of precipitates. The titrant react with the analyte and forms a insoluble substance at equivalence point, which indicate the completion of reaction. आपने देखा कि हमने ब्यूरेट ले लिया, कोनिकल ले लिया. ब्यूरेट में हमने आप जो स्टैंडर्ड सॉल्यूशन भर लिया, कोनिकल में जिसका आपका कंसंट्रेशन निकालना है अननोन, जिसको हम एनालाइट बोल रहे हैं, उसको हमने कोनिकल में ले लिया. अब हम कह रहे हैं कि जब इन ये दोनों आपने ब्यूरेट से ऐड करना शुरू किया कोनिकल में, तो एक समय ऐसा आ जाएगा जब इक्विवेलेंस पॉइंट आ जाएगा. ये इक्विवेलेंस पॉइंट क्या है? इक्विवेलेंस पॉइंट है जिस पर टाइट्रेंट और स्टैंडर्ड सब्सटेंस और एनालाइट दोनों के मिली इक्विवेलेंट बराबर हो जाएं, तो वो कहलाता है इक्विवेलेंस पॉइंट. टाइट्रेशन में जब स्टैंडर्ड, मैं रिपीट कर रहा हूँ, जब स्टैंडर्ड और एनालाइट दोनों के मिली इक्विवेलेंट बराबर हो जाएं, तब वो कहलाता है इक्विवेलेंस पॉइंट. अब मिली इक्विवेलेंट क्या चीज हुई? जैसे आप टाइट्रेशन में यूज करते हो, जब कोई सॉल्व करते हो प्रॉब्लम की, दिस हमने एनालाइट ले लिया और स्टैंडर्ड ले लिया, अब हमने ऊपर से स्टैंडर्ड को ड्रॉप करना शुरू किया. एक समय ऐसा आया कि जब इंडिकेटर डाला हुआ है, जैसे इंडिकेटर का कलर चेंज हुआ, हमने कहा कि दिस इज द एंड पॉइंट. मतलब अब इक्विवेलेंस, मिली इक्विवेलेंट ऑफ एनालाइट बराबर हो गए हैं आपके स्टैंडर्ड सब्सटेंस के. ठीक, तो अब हम देखेंगे कि मिली इक्विवेलेंट होता क्या है. तो एक तो मिली इक्विवेलेंट का फॉर्मूला है N1V1 इज इक्वल टू N2V2, मतलब द मल्टीप्लीकेशन ऑफ N इंटू वी इज मिली इक्विवेलेंट. अब हम और भी तरीके हैं मिली इक्विवेलेंट निकालने के. अगर हम नॉर्मेलिटी को मोलरिटी में चेंज करें तो नॉर्मेलिटी इज इक्वल टू मोलरिटी इंटू एक्स. मतलब अगर आप मोलरिटी को बैलेंस फैक्टर से मल्टीप्लाई करोगे तब वो नॉर्मेलिटी आ जाएगी. मतलब अगर आपके पास नॉर्मेलिटी नहीं है, मोलरिटी दी गई है, तब भी आप मिली इक्विवेलेंट निकाल सकते हो. कैसे? मोलरिटी को बैलेंस फैक्टर से मल्टीप्लाई करके तब वो नॉर्मेलिटी के बराबर हो गई. बैलेंस फैक्टर की क्या हो गया? जैसे आप HCl लेंगे तो HCl में H प्लस और Cl माइनस होगा, इसका बैलेंस फैक्टर एक होगा. और अगर H2SO4 लेंगे तो ये आयनाइज होकर 2HSO4 माइनस माइनस बनाएगा, इसका जो बैलेंस फैक्टर होगा दो होगा. तो अगर हम H2SO4 की बात करेंगे तो मिली इक्विवेलेंट में मोलरिटी को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे. अगर HCl NaCl की बात करेंगे तो मिली इक्विवेलेंट निकालने के लिए मोलरिटी को हम 1 से मल्टीप्लाई करेंगे. ठीक है, अब देखो
जो अब हमने कहा मोलैरिटी क्या है, मोलैरिटी क्या है, नंबर ऑफ मोल्स है, ठीक है, नंबर ऑफ मोल्स प्रेजेंट इन 1 लीटर ऑफ सॉल्यूशन इज नोन एज मोलैरिटी। तो अब नंबर ऑफ मोल्स निकालने के लिए बहुत सारे तरीके हैं, ठीक है। अगर हमें वेट दिया गया है तो हम मॉलिकुलर वेट से डिवाइड कर दें तो वो नंबर ऑफ मोल्स निकल जाएगा। मतलब अगर आपको वेट दिया गया है तभी आप मिलीक्विवेलेंट निकाल सकते हैं, ठीक है। और अगर आपको नंबर ऑफ एटम दिए गए हैं, किसी रिएक्शन में नंबर ऑफ एटम दिए गए हैं, तो नंबर ऑफ एटम को अगर हम अवोगाड्रो नंबर से डिवाइड करेंगे तो ये क्या होगा, तो ये नंबर ऑफ मोल्स के बराबर होगा। नंबर ऑफ मोल्स निकल गए तो आप मोलरिटी निकाल लेंगे, मोलरिटी निकाल लेंगे तो आप मिलीक्विवेलेंट निकाल लेंगे। अगर कहीं पर वॉल्यूम दिया गया है एनटीपी पर 20, एनटीपी पर अगर वॉल्यूम दिया गया है नॉर्मल टेम्परेचर पे प्रेशर या स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर पे, अगर आपको वॉल्यूम दिया गया है तो उसको 22.4 से डिवाइड करेंगे तो वो नंबर ऑफ मोल्स हो जाएगा। अगर आपको नंबर ऑफ मोल्स पता हो गए तो आप वहां से मोलरिटी निकाल सकते हो, मोलरिटी निकाल सकते हो तो मिली इक्विवेलेंट निकाल सकते हो। मतलब किसी भी टाइट्रेशन में बराबर बराबर जब मिली इक्विवेलेंट बराबर हो जाते हैं एनालाइट और स्टैंडर्ड के, तब वो कहलाता है इक्विवेलेंस पॉइंट या उसका एंड पॉइंट। तो आपने ये देखा कि हम नंबर ऑफ वेज से मिली इक्विवेलेंट निकाल सकते हैं। जो पहला तरीका था वो था एन इंटू वी, नॉर्मेलिटी पता है तो उसको वॉल्यूम से मल्टीप्लाई किया तो वो हो गया मिली इक्विवेलेंट। जो दूसरा तरीका है वो हमने बताया कि अगर आपको नंबर ऑफ अगर आपको मोलैरिटी पता है, मोलैरिटी पता है तो उसको बैलेंस फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो नॉर्मेलिटी हो जाएगा, ठीक है। तो अगर मोलैरिटी पता है तब भी आप उसको मिली इक्विवेलेंट निकाल सकते हो। अगर मोलैरिटी निकालने के लिए हम 3 मेथड फर्दर यूज करेंगे, 3 मेथड। अगर आपको वेट पता है तो मॉलिक्यूलर वेट से डिवाइड कर दो, अगर आपको नंबर ऑफ एटम पता है तो अवगाड्रो नंबर से डिवाइड कर दो, अगर वॉल्यूम पता है एनटीपी पर तो उसको 22.4 से डिवाइड कर दो, तो आपकी मोलैरिटी आ गई। मोलैरिटी आ गई तो आप उसकी नॉर्मेलिटी कैलकुलेट कर सकते हैं, नॉर्मेलिटी कैलकुलेट कर सकते हैं तो उसके मिली इक्विवेलेंट भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये कहलाया आपका इक्विवेलेंस ऑफ टाइट्रेशन, कि इस पॉइंट पर इक्विवेलेंट ऑफ एनालाइट और स्टैंडर्ड दोनों बराबर हो गए। अब देखेंगे हम आगे बात करेंगे द टाइट्रेशन इन्वॉल्व प्रेसिपिटेशन आर कॉल्ड प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन। अब हम यहाँ प्रेसिपिटेशन की बात कर रहे हैं, मतलब जब हम स्टैंडर्ड और एनालाइट को मिक्स करेंगे तो प्रेसिपिटेट बनाएगा, और ये जब कंप्लीट प्रेसिपिटेशन हो जाएगा तो अब इसका एंड पॉइंट निकालने के लिए डिफरेंट डिफरेंट आगे मेथड्स हैं। अब हम देखेंगे कि जो प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन है ये 2 तरीके का होगा, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। अब डायरेक्ट की हम बात करें तो डायरेक्ट में हम इस एनालाइट लेते हैं, स्टैंडर्ड सब्सटेंस लेते हैं और उसको डायरेक्टली टाइट्रेट कर देते हैं यूजिंग ए सुटेबल इंडिकेटर। और इसमें बस इंडिकेटर की स्पेसिफिसिटी रहती है और कोई पॉइंट नहीं रहता, बस ये आपको ये चीज ध्यान रखना है कि जो प्रेसिपिटेट बन रहा है वो स्टेबल है कि नहीं। नेक्स्ट है जो इनडायरेक्ट और बैक टाइट्रेशन। आई वॉन्ट टू डिस्कस द कॉन्सेप्ट ऑफ बैक टाइट्रेशन। बैक टाइट्रेशन कब हम यूज करते हैं, किस लिए यूज करते हैं। बैक टाइट्रेशन में क्या है कि सपोज हम कोई टाइट्रेशन करा रहे हैं, सपोज हम बीक एसिड और बीक बेस का टाइट्रेशन करा रहे हैं, तो आप जानते होंगे कि बीक एसिड और बीक बेस धीरे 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 आयनाइज होते हैं, और या हम कहें कि जब इनको इनफाइनाइट डाइल्यूट कर देंगे तब ये 100% आयनाइज हो गए। तो इनफाइनाइट डाइल्यूशन तो हम कर नहीं सकते क्योंकि हमारा वॉल्यूमेट्रिक और जो ब्यूरेट है उसका जो साइज है वो फिक्स है, तो हम क्या करेंगे फिर। अब ये धीरे धीरे आयनाइज हो रहे हैं तो आप इनकी जो रिएक्शन हो रही है स्लो स्लो हो रही है, तो इसका इक्विवेलेंस पॉइंट हम नहीं निकाल सकते। ऐसी रिएक्शंस जो बहुत स्लो हो रही हैं, ठीक है, उनका हम इक्विवेलेंस पॉइंट नहीं निकाल सकते। तो
ठीक है, या ऐसी रिएक्शन जिसमें नॉन सॉल्युबल सॉलिड्स बन रहे हैं, और या ऐसी रिएक्शन जिसमें मान लीजिए प्रेसिपिटेट बना और प्रेसिपिटेट डिसॉल्व हो गया, तो अब एंड पॉइंट कैसे निकालेंगे? तो इसके लिए हम परफॉर्म करते हैं बैक टाइट्रेशन। बैक टाइट्रेशन सपोज एक एग्जांपल लेके आई वांट टू क्लियर दैट, जैसे मान लीजिए हम वीक एसिड और वीक बेस का टाइट्रेशन कर रहे हैं, तो हम क्या करेंगे कि एक वीक एसिड और वीक बेस, अब इसमें एक सब्सटेंस को एक्सेस में डाल लेंगे। पहले हम क्या करेंगे, कोई वीक एसिड ले लेंगे और उसको एक स्टैंडर्ड, अब यहां बात आई स्टैंडर्ड क्या होता है, तो दो तरह के स्टैंडर्ड यूज होंगे हमारे टाइट्रेशन में, एक प्राइमरी स्टैंडर्ड और एक सेकेंडरी स्टैंडर्ड। प्राइमरी स्टैंडर्ड क्या हुआ, वो सब्सटेंस जिसकी जो सफिशियंट प्योरिटी का है और उसको हम डायरेक्टली क्या करें, वे करें और सॉल्यूशन बना सकते हैं। सेकेंडरी स्टेप स्टैंडर्ड सब्सटेंस क्या हुए, जैसे कुछ सब्सटेंस होते हैं जो हाइग्रोस्कोपिक होते हैं या डेलिक्वेसेंट हो सकते हैं या जो सफिशियंट प्योरिटी के नहीं होते, उनको हम डायरेक्टली वे करके सॉल्यूशन नहीं बना सकते, उनको सेकेंडरी स्टैंडर्ड सब्सटेंस कहते हैं। तो प्राइमरी स्टैंडर्ड सब्सटेंस के अगेंस्ट हम टाइट्रेट करेंगे पहले हम वीक एसिड को, और जो प्राइमरी स्टैंडर्ड होगा उसको हम एक्सेस में डाल देंगे, और उसका कंडीशन क्या रहेगा कि वो स्ट्रांग रहेगा। अब हमने एक सब्सटेंस स्ट्रांग लिया, एक वीक ले लिया, हमने वीक एसिड को टाइट्रेट कर रहे हैं हम एक बेस से, बेस को हमने एक्सेस में डाल दिया जो स्ट्रांग है। अब हम क्या करेंगे, एक्सेस को फर्दर टाइट्रेट करेंगे, तो एक्सेस को टाइट्रेट करना ये बैक टाइट्रेशन कहलाता है। टोटल में से एक्सेस के आप मिली इक्विवेलेंट घटा दोगे तो आपका एनालाइट का कंसंट्रेशन एग्जैक्ट पता चल जाएगा। तो ये कॉन्सेप्ट हुआ बैक टाइट्रेशन का। बैक टाइट्रेशन कहाँ यूज कर रहे हैं, जहां पर आपका जो एंड पॉइंट है वो हम डिटरमाइन नहीं कर पा रहे हैं। जैसे इन केस ऑफ टाइट्रेशन ऑफ वीक एसिड एंड वीक बेस, जहां एंड पॉइंट क्लियर नहीं है और जहां पर कोई नॉन सॉल्युबल सॉलिड बन रहा है, तो यहां पर भी हम इस केस में भी प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन में भी हम बैक टाइट्रेशन का यूज करते हैं। बेसिकली हम बोलहार्ड मेथड में बैक टाइट्रेशन का यूज करते हैं। तो बैक टाइट्रेशन इज ए टाइट्रेशन डन इन रिवर्स, इंस्टीड ऑफ टाइट्रेटिंग द ओरिजिनल सैंपल इन नोन एक्सेस ऑफ स्टैंडर्ड रिएजेंट इज एडेड टू द सॉल्यूशन एंड द एक्सेस इज टाइट्रेटेड। मतलब आप सपोज आपने पहले एक एनालाइट ले लिया, एनालाइट को एक्सेस नोन रिएजेंट से टाइट्रेट किया, और इनका आपको एंड पॉइंट नहीं पता था, लेकिन आप एक अनदर एक्सेस जो आपने एक्सेस में डाला प्राइमरी स्टैंडर्ड को, उस एक्सेस को फर्दर टाइट्रेट कर देंगे ऐसे सब्सटेंस से जिस रिएक्शन का आपको एंड पॉइंट पता हो। तो टोटल आपको प्राइमरी स्टैंडर्ड जो कंज्यूम हुआ है स्टैंडर्ड सब्सटेंस उसका अमाउंट पता है, एक्सेस को न्यूट्रलाइज या करने के लिए जो सब्सटेंस यूज हुआ है उसका अमाउंट पता है, उसको अगर टोटल में से एक्सेस के इक्विवेलेंट को हम माइनस कर देंगे तो आपका एनालाइट का कंसंट्रेशन पता चल जाएगा। ठीक है, ए बैक टाइट्रेशन इज यूजफुल इफ द एंड पॉइंट ऑफ द रिवर्स टाइट्रेशन इज इजियर टू आइडेंटिफाई एंड द एंड पॉइंट ऑफ द नॉर्मल टाइट्रेशन एज विद द प्रेसिपिटेशन रिएक्शन। कहने का मतलब ये हुआ कि जो पहला टाइट्रेशन आप करा रहे हैं, जो फर्स्ट टाइट्रेशन करा रहे हैं, जैसे प्रेसिपिटेशन के केस में है कि अगर आपको क्लियर नहीं है कि इसका एंड पॉइंट कहाँ है, लेकिन जब आप रिवर्स टाइट्रेशन करा रहे हैं, जो सेकेंड टाइट्रेशन करा रहे हैं, उसका एंड पॉइंट क्या है वो क्लियर होना चाहिए। आप चाहे वो इंडिकेटर यूज करके क्लियर करें या कोई अन्य दूसरे मेथड यूज करके क्लियर करें। ठीक, बैक टाइट्रेशन आर ऑल्सो यूजफुल इन द रिएक्शन बिटवीन द एनालाइट एंड द टाइट्रेंट इज वेरी स्लो, अगर रिएक्शन बहुत स्लो है, और व्हेन द एनालाइट इज इन नॉन सॉल्युबल सॉलिड, अगर जो आपका एनालाइट है वो नॉन सॉल्युबल सॉलिड के फॉर्म में है, तब आप बैक टाइट्रेशन का यूज करेंगे। तो प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन दोनों तरीके से होता है, पहला है आपका डायरेक्ट टाइट्रेशन और दूसरा है इनडायरेक्ट और बैक टाइट्रेशन।
दिस टाइट्रेशन इज ऑल्सो कॉल्ड अर्जेंटोमेट्रिक टाइट्रेशन एज द टाइट्रीमेट्रिक एनालिसिस इन्वॉल्व द यूज ऑफ सिल्वर नाइट्रेट एज रिएजेंट। अगर हम यहाँ पर बेसिकली जो रिएजेंट है वो सिल्वर नाइट्रेट स्टैंडर्ड सॉल्यूशन की तरह यूज करते हैं प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन में, इसलिए इस टाइट्रेशन को हम अर्जेंटोमेट्रिक टाइट्रेशन भी बोलते हैं। नेक्स्ट, हैलोजन कैन बी डिटरमाइंड बाय प्रेसिपिटेशन एज स्परिंगली सॉल्युबल मर्क्यूरिक सॉल्ट HgCl2 एंड HgI2 इज कॉल्ड एज मर्क्यूरोमेट्री। समटाइम्स अगर हम HgCl2 और HgI2 प्रेसिपिटेट के रूप में फॉर्म होता है तो इसको हम मर्क्यूरोमेट्री भी बोलते हैं। अब दो चीजें आती हैं, जैसे यहाँ पर मर्क्यूरिक यूज हुआ और मर्क्यूरिस, तो हम कब मर्क्यूरिक यूज करेंगे, कब मर्क्यूरस यूज करेंगे, कब फेरिक यूज करेंगे, कब फेरस यूज करेंगे। आई वॉन्ट टू जस्ट क्लियर, जैसे जब आप दो चीजें ले रहे हो, जैसे आपके पास Fe+2 है, Fe+3 है और Hg+2 है, Hg+1 है, ठीक है, और जैसे आपके पास Na2S है, तो कब हम आइड यूज करेंगे, कब आइड यूज करेंगे, कब मर्क्यूरस, कब मर्क्यूरिक। जस्ट यहाँ पे बस क्लियर करना चाहता हूँ कि थोड़ा सा, जैसे आपके पास दो चीजें हैं Hg+ और +1 और Hg+2, तो जो कम बैलेंसी होगी, जैसे आप यूज करते हो, जैसे कभी नाइट्रिक बोल देते हो, कभी नाइट्रस, तो जो बी फॉर्म फर्स्ट ईयर के बच्चे हैं वो ट्वेल्थ करके आते हैं, तो क्या थोड़ा सा उनको प्रॉब्लम होती है, क्या नाइट्रस है, क्या नाइट्रिक है, क्या मर्क्यूरिक है, क्या मर्क्यूरस है। तो इसके लिए बस जस्ट आई वॉन्ट टू एक्सप्लेन दैट अगर हम कम बैलेंसी का लेंगे, जैसे मान लो Hg+ है, तो ये मर्क्यूरस कहलाएगा, अस कहलाएगा, और अगर ज्यादा बैलेंसी है जैसे Hg+2 है तो ये मर्क्यूरिक कहलाएगा। ठीक है, कम बैलेंसी, मैं रिपीट कर रहा हूं, अगर कम बैलेंसी है तो ये अस बनाएगा, अगर ज्यादा बैलेंसी है तो वो क्या बनाएगा, अस और इक, अगर ज्यादा बैलेंसी है तो वो इक बनाएगा। ठीक है, अब देखो अगर हम कब आइड यूज करते हैं, जैसे हमारे पास Na2S है, अगर ऑक्सीजन वहां प्रेजेंट नहीं होगा और कोई सॉल्ट होगा विदाउट ऑक्सीजन, तो हम वो आइड यूज करते हैं। जैसे HCl यूज करेंगे तो सोडियम क्लोराइड, सोडियम सल्फाइड। अब सॉल्ट की बात करें तो जो इक का सॉल्ट बनेगा वो 8 बनेगा, जैसे सोडियम नाइट्रेट, जो HNO3 से सॉल्ट बना, नाइट्रिक एसिड से बना, तो उसको हम बोलेंगे 8, तो सोडियम नाइट्रेट। जो अस से सॉल्ट बनेगा वो आइट, जैसे हम कहें HNO2 से बनेगा सॉल्ट, जो बनेगा वो NaNO2 बनेगा, मतलब ये सोडियम नाइट्राइट कहलाएगा। तो दो चीजें हुई, इक और अस, इक ज्यादा बैलेंसी जहां पर होगी, दो चीजें सिमिलर हैं, ज्यादा बैलेंसी को हम इक बोलेंगे, कम बैलेंसी को इस, अस, और अस से जो सॉल्ट बना वो कहलाएगा आइट, और जो इक से सॉल्ट बना वो 8, जहां पर ऑक्सीजन नहीं प्रेजेंट है वो हम सिंपली लिख देंगे आइड। तो हमने एक चीज यहाँ पर क्लियर की, यूजुअली बच्चों को कंफ्यूजन रहता है कि किसको हम इक लिखें, किसको हम अस लिखें, किसको हम आइट लिखें, किसको हम आइड लिखें, किसको हम 8 लिखें, तो आई थिंक ये क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट आते हैं, द टाइट्रेशन इज कॉन्टिन्यूड। अब हम टाइट्रेशन पर आते हैं, तो आपने देखा जो हमारा टाइट्रेशन था वो दो तरीके से हो सकता है प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन। एक, अगर हम AgNO3 को इन्वॉल्व करते हैं तो वो अर्जेंटोमेट्रिक टाइट्रेशन कहलाता है, HgCl2 और HgI2 के प्रेसिपिटेट बनते हैं जहां पर, उसको हम मर्क्यूरोमेट्रिक बोलते हैं। तो अब जब टाइट्रेशन का एंड पॉइंट निकालने के लिए बात करते हैं, द टाइट्रेशन इज कॉन्टिन्यूड टिल द लास्ट ड्रॉप ऑफ एनालाइट इज कंज्यूम्ड व्हेन द टाइट्रेंट इज एक्सेस। जैसे ही आप स्टैंडर्ड AgNO3 की अगली बूंद गिराओगे, अगली बूंद मीन जिस पॉइंट पर इक्विवेलेंस बराबर हो जाएंगे, मिली इक्विवेलेंट एनालाइट और स्टैंडर्ड के, उसके बाद आपने क्या किया, आपने कोनिकल में एनालाइट लिया और स्टैंडर्ड सॉल्यूशन वो ब्यूरेट में लिया, अब टाइट्रेशन स्टार्ट किया, और जिस पॉइंट पर इक्विवेलेंट
दोनों के मिली इक्विवेलेंट बराबर होंगे। नेक्स्ट ड्रॉप जब अगली गिराएंगे आप ब्यूरेट से कोनिकल में, तब व्हेन द टाइट्रेंट इज इन एक्सेस इट रिएक्ट्स विद द इंडिकेटर एंड द सिग्नल्स टू टर्मिनेट द टाइट्रेशन प्रोसेस। ठीक है, तो अब ये पता चल गया कि हमारे मिली इक्विवेलेंट दोनों के बराबर हो गए। अब आप एंड पॉइंट डिटरमाइन करो। अब एंड पॉइंट डिटरमाइन करने के लिए प्रेसिपिटेशन में अलग अलग मेथड हैं जो हम आगे डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर बेसिकली जो क्लोराइड है हैलाइड्स का डिटरमाइनेशन करते हैं, जैसे यहाँ पर ब्रोमाइड, क्लोराइड और आयोडाइड। जैसे यहाँ पर NaCl प्लस AgNO3, तो ये AgCl का प्रेसिपिटेट बनाएगा और साथ में सोडियम, यहाँ पर NaNO3 है। जैसे अभी आप कंफ्यूज होगे कि NaNO2 NaNO3 इसको क्या बोलें, नाइट्रेट बोलें नाइट्राइड बोलें, तब आप क्लियर हो गया कि NaNO3। यहाँ पर आप देखेंगे, एक एग्जांपल से समझाना चाह रहा हूँ, जैसे यहाँ पर देखेंगे आप NO3 माइनस होगा, तो अगर हम N की बैलेंसी N की ऑक्सीडेशन नंबर निकालें तो वो प्लस 5 आएगी, और NaNO2 में जो N की ऑक्सीडेशन नंबर निकालेंगे वो प्लस 3 आएगी। तो आपने देखा NaNO3 में जो ऑक्सीडेशन नंबर है वो प्लस 5 है और NaNO2 में प्लस 3 है, प्लस 5 ज्यादा है, तो इसको हम क्या देंगे, ये 8 कहलाएगा। इक से बना होगा HNO3 या AgNO3, तो इक से अगर बना है तो ये 8 कहलाएगा, अस से बना है तो वो 8 कहलाएगा। ठीक, तो दिस इज सोडियम नाइट्रेट। नेक्स्ट, तो आइडियल प्रॉपर्टी ऑफ प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन क्या होगी, द प्रेसिपिटेट मस्ट बी इनसॉल्युबल इन द लिक्विड। अगर प्रेसिपिटेट सॉल्युबल हो जाएगा तब क्या होगा, तब यू कॉन्ट बी एबल टू डिटरमाइन द एंड पॉइंट। इसलिए द प्रेसिपिटेट जो भी बन रहा है, जैसे यहाँ पर AgCl का प्रेसिपिटेट बनना है, तो ये क्या होना चाहिए, इनसॉल्युबल होना चाहिए आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ टाइट्रेशन या एट द इक्विवेलेंस पॉइंट। जो हमारा प्रेसिपिटेट बन रहा है ये इनसॉल्युबल होना चाहिए। उसके बाद द प्रोसेस ऑफ प्रेसिपिटेशन शुड बी रैपिड। अब जैसे मान लो कि आपका जो प्रेसिपिटेट बन रहा है स्लो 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 सो स्लो बनना है, रैपिड प्रेसिपिटेट नहीं बनना। अगर आयनिक प्रेसिपिटेट बनते हैं तो यूजुअली रैपिड प्रेसिपिटेशन होता है, लेकिन अगर मान लीजिए कोई कोवेलेंट कंपाउंड कहीं बन रहा होगा तो उसका प्रेसिपिटेशन स्लो होगा। तो अगर हम बात ये कर रहे थे कि अगर स्लो स्लो प्रेसिपिटेशन होगा तब आप एंड पॉइंट को डिटरमाइन नहीं कर पाओगे इजिली, तो ये आपके लिए टफ हो जाएगा। इसीलिए जो प्रेसिपिटेट बनना चाहिए वो क्या बनना चाहिए, फास्ट बनना चाहिए। ठीक, द टाइट्रेशन रिजल्ट शुड नॉट बी अफेक्टेड बाय एडसॉर्प्शन प्रॉब्लम। आपका जो प्रेसिपिटेट बनना है वो एडसॉर्प्शन नहीं शो करना चाहिए, ठीक है, कोगुलेट नहीं होना चाहिए। तो अगर एडसॉर्प्शन या कोगुलेशन शो कर रहा है तो आप इजिली जो एंड पॉइंट है वो डिटरमाइन नहीं कर पाओगे। इट शुड बी इजी टू डिटेक्ट द एंड पॉइंट ड्यूरिंग द टाइट्रेशन। अगला क्राइटेरिया है कि जो आपका जो टाइट्रेशन है उसका एंड पॉइंट आप इजिली निकाल पाओ, इजिली डिटरमाइन कर पाओ उसका एंड पॉइंट। द इंडिकेटर मस्ट बी सुटेबल टू डिटरमाइन द एंड पॉइंट। अब इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज आती है कि आप इंडिकेटर कौन सा यूज कर रहे हैं। जो इंडिकेटर यूज कर रहे हैं वो परफेक्टली एंड पॉइंट प्रिडिक्ट कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है, तो सुटेबिलिटी ऑफ इंडिकेटर ये भी एक इम्पॉर्टेंट क्राइटेरिया है। उसके बाद नेक्स्ट आएंगे द चॉइस ऑफ प्रेसिपिटेटिंग एजेंट। आप जो प्रेसिपिटेटिंग एजेंट यूज कर पा रहे हो, अभी जैसे आप आगे KSP सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट पढ़ोगे और कॉमन आयन इफेक्ट पढ़ोगे तो वहां पर क्लियर होगा कि प्रेसिपिटेटिंग एजेंट, जैसे यहाँ पर हमने यूज किया था इस रिएक्शन में जो AgNO3 यूज किया प्रेसिपिटेटिंग एजेंट, आपको तीन चीजें लिखी हैं आपने, जो जिसका डिटर्मिनेशन करना है, जैसे सपोज क्लोराइड का डिटर्मिनेशन करना है तो आपने सोडियम क्लोराइड ले लिया और प्रेसिपिटेटिंग एजेंट में AgNO3 यूज कर लिया और प्रेसिपिटेट आपका बन रहा है एट द एंड ऑफ हाइड्रेशन। तो जो ये प्रेसिपिटेटिंग एजेंट की चॉइस है ये भी इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि इसी पर डिपेंड करेगा कि आपका प्रेसिपिटेट कैसा बन रहा है। अगर प्रेसिपिटेट इनसॉल्युबल है तो आप एंड पॉइंट निकाल पाओगे, लेकिन अगर प्रेसिपिटेट सॉल्युबल है तो
तो यू कांट बी एबल टू डिटरमाइन द एंड पॉइंट परफेक्टली। अब देखेंगे हम, ये तो था इसके लिए क्या क्राइटेरिया होना चाहिए। नेक्स्ट था लिमिटेशन क्या है, प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन की क्या लिमिटेशन है। वन ऑफ द मेन रीजन ऑफ द लिमिटेड यूज ऑफ द सच टाइट्रेशन इज द लैक ऑफ सुटेबल इंडिकेटर। हमारे पास ज्यादा इंडिकेटर की रेंज अवेलेबल नहीं है प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन के लिए, इसीलिए ये प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन क्या है, लिमिटेड है। Sometimes it is very difficult to detect the end point due to the unavailability of appropriate indicator. A few number of ions such as halide ion, chloride, bromide and iodide can be titrated by precipitation method. Chances of co-precipitation may be occurred. कोई दूसरा आयन है जो भी precipitate हो सकता है, तो आप ये नहीं detect कर पाओगे कि आपका जो एनालाइट था उसका प्रेसिपिटेशन कितना है या उसके साथ साथ कोई कोप्रेसिपिटेंट है, तो ये डिफिकल्ट होगा आपका मिली इक्विवेलेंट बराबर करना, किसके, आपका स्टैंडर्ड और एनालाइट के। तो जो दूसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है कोप्रेसिपिटेशन की, कोई अगर डिफरेंट आयन प्रेजेंट है जो वहां पर साथ में प्रेसिपिटेट हो रहा है, तो आप एग्जैक्ट क्वांटिटी, एग्जैक्ट कंसंट्रेशन आप एनालाइट का डिटरमाइन नहीं कर पाओगे। नेक्स्ट, अब हम बात करते हैं थ्योरी ऑफ प्रेसिपिटेशन की। द प्रेसिपिटेशन ऑफ एनी प्रोडक्ट्स अकर्स मेनली ड्यू टू सॉल्युबिलिटी। द सॉल्यूट मॉलिक्यूल्स आर हेल्ड टुगेदर बाय इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन। कोई भी सॉल्यूट मॉलिक्यूल है जिसके बीच कोई भी इंट्रैक्शन हो सकता है, ये आयनिक हो सकता है, कोई भी बॉन्डिंग हो सकती है जैसे Na प्लस, Cl प्लस, ये Cl माइनस, सॉरी, तो ये क्या है, ये आयनिक बॉन्ड से जुड़े हैं, तो इनके मॉलिक्यूल, इनके आयन्स जो हैं एक लैटिस में अरेंज है। तो अब अगर हमें इसको सॉल्युबलाइज करना है तो इस लैटिस को ब्रेक करना पड़ेगा, मतलब जो इनका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है इसको ओवरकम करना पड़ेगा। जब हम इसको ओवरकम कर पाएंगे तभी ये सॉल्यूट सॉल्युबल होगा एक पर्टिकुलर सॉल्वेंट में। तो ये इंट्रैक्शन डिफरेंट डिफरेंट हो सकते हैं, वो नेचर पर डिपेंड करेगा, जो आप सब्सटेंस यूज कर रहे हैं उसके नेचर पर। तो हम सॉल्युबिलिटी के लिए सबसे ज्यादा जरूरी क्राइटेरिया क्या है कि जो आपने सब्सटेंस लिया है उसमें जो आयंस प्रेजेंट हैं या जो एटम्स प्रेजेंट हैं इनके बीच जो इंट्रैक्शन फोर्स लग रहा है उसको ओवरकम करना है, जो क्रिस्टलाइन फोर्स लग रहे हैं क्रिस्टल में अवेलेबल जो फोर्स है उसको जब जो सॉल्यूट ओवरकम करेगा उसमें ये सॉल्युबल होंगे। In order to dissolve a solute, these forces of attraction must be overcome so that solute-solute attraction is replaced by solute-solvent attraction. Means, ये solute-solute के particle attracted थे, जैसे Na plus Cl minus से attracted था NaCl के केस में। अब जब हम इसको किसी सॉल्वेंट में डालेंगे, जब सॉल्यूट सॉल्वेंट का अट्रैक्शन ज्यादा हो जाएगा सॉल्यूट सॉल्यूट से, तब ये डिसॉल्व हो जाएगा उस पर्टिकुलर सॉल्वेंट में। द सॉल्वेंट शुड कंपीट विद क्रिस्टल फोर्सेस एंड ओवरकम देम। जब तक ये सॉल्वेंट उन क्रिस्टल फोर्सेस को ओवरकम नहीं करेगा तब तक ये पर्टिकुलर सॉल्यूट उस सॉल्वेंट में सॉल्युबल नहीं होगा। व्हिच ऑफेंस मींस दैट द सॉल्वेंट एनवायरनमेंट मस्ट बी सिमिलर टू दैट प्रोवाइडेड बाय द क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर। इसका मतलब ये भी है कि आप किस जगह पर रहना चाहेंगे जहां आपको कंफर्टेबल है, मतलब जब किसी भी सब्सटेंस ने क्रिस्टल बनाया था, किसी भी सॉल्यूट ने क्रिस्टल फॉर्म किया था, तो वहां पर वो कंफर्ट था। अगर सॉल्यूट भी वो, सॉरी, सॉल्वेंट भी वो एनवायरनमेंट प्रोवाइड करता है उस पर्टिकुलर आयन को, एटम को, तो वहां पर रहने में उसको कंफर्टेबिलिटी फील होगी। मतलब पहला क्राइटेरिया क्या है कि सॉल्वेंट सॉल्यूट सॉल्यूट इंट्रैक्शन को ओवरकम करे और सॉल्यूट सॉल्वेंट का इंट्रैक्शन ज्यादा हो जाए, और दूसरा
वो सॉल्वेंट उस पर्टिकुलर सॉल्यूट को एक पहले क्रिस्टल जैसा जहां पर वो अवेलेबल था सॉल्यूट के फॉर्म में वैसा एनवायरनमेंट प्रोवाइड करे। ड्यूरिंग प्रेसिपिटेशन द इंटर मॉलिकुलर फोर्सेस बिटवीन द मॉलिक्यूल्स ऑफ द प्रोडक्ट आर हाई एंड द सॉल्यूट सॉल्यूट फोर्सेस रिप्लेसेस द, आपने किसी सब्सटेंस को डिसॉल्व किया, जैसे आपने पहले NaCl ले लिया, AgNO3 ले लिया, अब AgCl का प्रेसिपिटेट बनेगा। तो पहले क्या था कि जब उसको आपने किसी सॉल्वेंट में डाला, पहले सॉल्यूट सॉल्यूट के पार्टिकल का इंटरेक्शन ज्यादा था, जब सॉल्वेंट में डाला तो सॉल्वेंट सॉल्यूट को ओवरकम किया। अब नेक्स्ट जो उसका काउंटर आयन आएगा, जैसे Ag के साथ Cl आया, उनका इंटरेक्शन फिर सॉल्यूट सॉल्वेंट से ज्यादा हो गया, मतलब अब सॉल्यूट सॉल्यूट का इंटरेक्शन फिर से ज्यादा हो गया, तो अब ये प्रेसिपिटेट फॉर्म हो गया। ठीक है, नेक्स्ट। अब ये जो सॉल्युबिलिटी है वो किस पर डिपेंड करेगी? द सॉल्युबिलिटी मेनली डिपेंड्स ऑन सेवरल फैक्टर्स सच एज आयंस, पीएच, टेम्परेचर एंड सॉल्वेंट इफेक्ट। जो सॉल्युबिलिटी है ये डिफरेंट फैक्टर्स पर डिपेंड करेगी। पहला है सॉल्युबिलिटी एंड सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट। तो आपने सॉल्युबिलिटी देख लिया, कोई सब्सटेंस कैसे सॉल्युबल होगा। अब हम देखेंगे कि सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट क्या है। तो कंसंट्रेशन ऑफ सैचुरेटेड सॉल्यूशन इज नोन एज सॉल्युबिलिटी। ठीक है, जैसे जो सैचुरेटेड सॉल्यूशन का कंसंट्रेशन होगा सॉल्युबिलिटी बोलेंगे। अब अगर जैसे कोई सब्सटेंस होता है, बहुत सारे केस में क्या है कि नॉर्मल टेम्परेचर पर डिसॉल्व नहीं होता तो हम उसको थोड़ा सा हीट कर देते हैं, मतलब टेम्परेचर का भी रोल है सॉल्युबिलिटी में। अब बहुत सारे ऐसे सब्सटेंस आपने कोशिश की, ज्यादा टेम्परेचर कर लिया, ज्यादा टेम्परेचर करने के बाद डिसॉल्व करते गए। अब आपने जैसे उसको कूल किया तो जब ज्यादा टेम्परेचर पर डिसॉल्व करते गए तो अब ये सैचुरेटेड नहीं बचा, अब ये सुपर सैचुरेटेड सॉल्यूशन हो जाएगा। जैसे आप इसको कूल करेंगे फिर से वो क्रिस्टल अपीयर हो जाएंगे। तो मतलब एक टेम्परेचर का भी रोल है सॉल्युबिलिटी में। तो आपने जब सैचुरेटेड सॉल्यूशन लिया एंड नो फर्दर कंपाउंड और सॉल्ट कैन बी डिसॉल्व इन इट एट ए स्पेसिफाइड टेम्परेचर, तो ये क्या कहलाएगा? सॉल्युबिलिटी। मतलब आपने एक सब्सटेंस ले लिया, उसको एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर डिसॉल्व किया, जब तक डिसॉल्व किया जब तक उसमें फर्दर डिसॉल्यूशन बंद हो जाए, तो दिस इज नोन एज सैचुरेटेड सॉल्यूशन। और ये जो सॉल्युबिलिटी हुई सब्सटेंस की, ये इस पॉइंट पर इसकी सॉल्युबिलिटी कहलाएगी। जैसे एग्जांपल के लिए अगर आपने 100 ml वाटर लिया तो ये 35 ग्राम NaCl को रूम टेम्परेचर पर डिसॉल्व कर सकता है। तो NaCl की जो सॉल्युबिलिटी हुई वो 35 ग्राम पर 100 ml हुई एट रूम टेम्परेचर पर। तो अब जैसे हमने NaCl को डिसॉल्व किया तो NaCl जो किस फॉर्म में रहेगा, जब सॉल्यूशन में जाएगा एक्वस फेज में जाएगा तो ये Na प्लस और Cl माइनस, ये इसका इक्विलिब्रियम होगा सॉलिड के साथ, NaCl सॉलिड के साथ। अब देखेंगे हम सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट क्या है। तो सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट इट डिस्क्राइब्स द इक्विलिब्रियम बिटवीन ए सॉलिड एंड इट्स कॉन्स्टिट्यूएंट आयन इन अ इक्वेशन। आपने देखा कि हमने NaCl सॉलिड के फॉर्म में लिया जिसको हमने वाटर में डिसॉल्व किया और 35 ग्राम या 100 ml में इजिली डिसॉल्व हो गया, ये इसकी सॉल्युबिलिटी होगी रूम टेम्परेचर पर। अब जब NaCl वाटर में गया तो ये Na प्लस और Cl माइनस बनाएगा। अब ये दोनों आयन NaCl सॉलिड के साथ इक्विलिब्रियम में रहेंगे। तो बेसिकली जो सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट है ये डिस्क्राइब करता है इक्विलिब्रियम बिटवीन अ सॉलिड एंड इट्स कॉन्स्टिट्यूएंट आयन इन ए सॉल्यूशन। द वैल्यू ऑफ द कॉन्स्टेंट आइडेंटिफाइज द डिग्री टू विच द कंपाउंड कैन डिसोसिएट इन वाटर। और जो कॉन्स्टेंट है, जो सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट कॉन्स्टेंट है, ये डिटरमाइन करता है कि कंपाउंड एक वाटर में किसी पर्टिकुलर सॉल्वेंट में कितना डिसोसिएट होगा। इसको हम आगे थोड़ा सा डिस्कस करेंगे कि ये कैसे डिटरमाइन करेंगे कौन सा सब्सटेंस प्रेसिपिटेट होगा, कौन सा सब्सटेंस प्रेसिपिटेट नहीं होगा ऑन द बेसिस ऑफ सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट। जैसे बेरियम सल्फेट अलोंग विद इट्स सैचुरेटेड सॉल्यूशन इज टेकन। हमने एग्जांपल के लिए बेरियम सल्फेट लिया और उसका सैचुरेटेड सॉल्यूशन लिया। द फॉलोइंग इक्वेशन रिप्रेजेंट्स द फॉलोइंग
इक्वेशन रिप्रेजेंट्स द इक्विलिब्रियम सेटअप बिटवीन द अनडिजॉल्व सॉलिड एंड आयंस। तो आपने बेरियम सल्फेट लिया, बेरियम सल्फेट को डिजॉल्व करके उसका सेचुरेटेड सॉल्यूशन बनाया। अब ये जो आयन के फॉर्म में रहेगा, ये बेरियम और सल्फेट आयन के फॉर्म में रहेगा। तो अगर हम इक्विलिब्रियम की बात करें तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या होगा, आयन एक्टिव मल्टीप्लीकेशन ऑफ कंसंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट डिवाइडेड बाई कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट। तो हमने देखा जो हमारा प्रोडक्ट था वो बेरियम था और सल्फेट था, इनका कंसंट्रेशन डिवाइडेड बाई बेरियम सल्फेट। तो हमारा जो सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट वो क्या हुआ, तो हमने कांस्टेंट के और बेरियम सल्फेट, मतलब जब हमारा इक्विलिब्रियम है उस पोजीशन में बेरियम सल्फेट का कंसंट्रेशन चेंज नहीं होगा। कौन सा बेरियम सल्फेट, जो अभी बेरियम और सल्फेट आयन के साथ इक्विलिब्रियम में है, इसका कंसंट्रेशन चेंज नहीं होगा। अगर हमने टेम्परेचर चेंज नहीं किया है तो अब ये कांस्टेंट हो जाएगा और के इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है, तो इनका जो मल्टीप्लिकेशन होगा वो कहलाएगा सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट कांस्टेंट। और ये हम देख रहे हैं कि ये होगा इज इक्वल टू मल्टीप्लिकेशन ऑफ आयनिक कंसंट्रेशन, मतलब जो आयंस प्रेजेंट हैं बेरियम और सल्फेट इनके कंसंट्रेशन पर डिपेंड करेगा। ठीक है, तो अब हेयर KSP इज नोन एज सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट कांस्टेंट, दिस फर्दर टेल अस दैट द सॉलिड बेरियम सल्फेट व्हेन इन इक्विलिब्रियम विथ इट्स सैचुरेटेड सॉल्यूशन द प्रोडक्ट ऑफ कंसंट्रेशन ऑफ आयंस ऑफ बोथ बेरियम एंड सल्फेट इज इक्वल टू द सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट कांस्टेंट। तो अब आप देखेंगे, जैसे अभी आगे बात करेंगे, जैसे यहां पर हमने देखा कि बेरियम और सल्फेट दो चीजें, तो कब आपका सब्सटेंस प्रेसिपिटेट देगा, कब सब्सटेंस प्रेसिपिटेट नहीं देगा, ये कब कैसे डिपेंड करेगा। तो जब आयनिक प्रोडक्ट सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट से ज्यादा हो जाएगा उस समय पर हमारा प्रेसिपिटेट आएगा। ये कैसे हम डिसाइड करेंगे, इसको हम जाने के लिए थोड़ा सा बैक स्लाइड पर जाते हैं। बैक स्लाइड पर देखें कि जैसे हमने बेरियम और सल्फेट लिया, तो बेरियम सल्फेट कब प्रेसिपिटेट फॉर्म में आएगा, जब हमारा आयनिक प्रोडक्ट, मैंने कहा कि आयनिक प्रोडक्ट सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट से ज्यादा होगा। कैसे, सपोज हमने एक सॉल्यूशन ये बेरियम सल्फेट का लिया, बेरियम सल्फेट सॉल्यूशन अब देख रहे हैं आयनाइज होगा बेरियम और सल्फेट में, इसमें हमने कोई कॉमन आयन डाल दिया, आगे कॉमन आयन का भी इफेक्ट देखेंगे, हमने कोई कॉमन आयन डाल दिया, सपोज बेरियम कॉमन आयन डाल दिया। अब जैसे ही बेरियम कॉमन आयन डाला तो जो Ba और SO4 इनका कंसंट्रेशन का मल्टीप्लीकेशन होगा, ये बढ़ जाएगा। जैसे ही बढ़ेगा ये इक्विलिब्रियम बैक शिफ्ट होगा, बैक शिफ्ट मतलब BaSO4 पर शिफ्ट होगा। जैसे ये BaSO4 शिफ्ट होगा, मतलब जो आयन प्रेजेंट थे अब किस फॉर्म में आ गए, सॉलिड फॉर्म में आ गए। तो जैसे ही आयनिक कंसंट्रेशन ज्यादा हुआ सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट से, क्या हुआ, ये हमारा जो बेरियम सल्फेट था ये प्रेसिपिटेट के फॉर्म में आ गया। तो यहां पर हम देख रहे हैं कि कैसे रोल है सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट का प्रेसिपिटेशन में। तो इसका नेक्स्ट एग्जांपल समझाने के लिए, व्हेन द आयनिक प्रोडक्ट एक्सीड द सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट द सॉल्यूशन इज सुपर सैचुरेटेड एंड द प्रेसिपिटेशन विल अकर। हमने देखा कि जैसे बेरियम और सल्फेट, जैसे आपने सपोज इसमें कोई आयन मिला दिया जो कॉमन आयन था, जैसे बेरियम या सल्फेट का कॉमन आयन था, तो जैसे ही आयनिक प्रोडक्ट एक्सीड किया, मतलब मल्टीप्लीकेशन ऑफ बेरियम एंड सल्फेट जैसे ही एक्सीड किया, ये इक्विलिब्रियम क्या होगा, बैक शिफ्ट होगा और बेरियम सल्फेट जो होगा वो प्रेसिपिटेट हो जाएगा। When the ionic product is less than the solubility product, the solution is unsaturated. और जब तक ionic product आपके solubility product से less रहेगा, solution unsaturated form में रहेगा, मतलब अभी कोई precipitation नहीं होगा।
इन क्वांटिटेटिव एनालिसिस एक्सेस प्रेसिपिटेटिंग एजेंट इज ऑलवेज इंप्लॉयड टू इंश्योर कंप्लीट प्रेसिपिटेशन। तो हम जैसे जब प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन करते हैं तो हमारा प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन का एम क्या है, मकसद क्या है कि अल्टीमेटली हमें इक्विवेलेंस पॉइंट पर प्रेसिपिटेट बनाना है। अगर प्रेसिपिटेट नहीं फॉर्म हो रहा है तो हमारा पर्पज सॉल्व नहीं होगा। तो हम सुटेबल प्रेसिपिटेटिंग एजेंट या एक्सेस प्रेसिपिटेटिंग एजेंट यूज करते हैं टू कंप्लीट द प्रेसिपिटेशन प्रोसेस। इसको हम नेक्स्ट एग्जांपल से समझा रहे हैं। जैसे बेरियम क्लोराइड प्लस H2SO4 लेंगे तो बेरियम सल्फेट और ट्वाइस HCl बनेगा, ठीक है। इफ लिटिल एक्सेस ऑफ H2SO4 इज एम्प्लॉयड द आयनिक प्रोडक्ट फॉर एक्सीड द सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट एंड देयर इज कंप्लीट प्रेसिपिटेशन। जैसे हमने बेरियम क्लोराइड और H2SO4 लिया, आपने देखा कि हमारा जो प्रेसिपिटेट बनना है वो बेरियम सल्फेट का बनना, हमने थोड़ा सा एक्सेस H2SO4 का डाला तो जो हमारा बेरियम सल्फेट होगा ये आयनाइज होगा बेरियम और सल्फेट में। जैसे हमने थोड़ा सा एक्सेस किया H2SO4 को, वहां पर कॉमन आयन प्रेजेंट है सल्फेट के, तो आप बेरियम और सल्फेट इनका आयनिक प्रोडक्ट एक्सीड करेगा। जैसे ही एक्सीड करेगा सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट से ये प्रेसिपिटेट के फॉर्म में आ जाएगा। तो ये कॉन्सेप्ट होता है प्रेसिपिटेशन का। दूसरा नेक्स्ट एग्जांपल है ऑक्जेलिक एसिड कॉज कंप्लीट प्रेसिपिटेशन इन कैल्शियम ऑक्जेलेट फ्रॉम सॉल्यूशन ऑफ कैल्शियम एसिटेट बट नॉट फ्रॉम कैल्शियम क्लोराइड एंड कैल्शियम नाइट्रेट। इसको एक्सप्लेन करते हैं कि हमने ऑक्जेलिक एसिड ले लिया और कैल्शियम एसिटेट ले लिया, ये कैल्शियम ऑक्जेलेट का प्रेसिपिटेट बनेगा और ये एसिटिक एसिड साथ में बनेगा। एसिटिक एसिड क्या है, वीक एसिड है। वीक एसिड होने के कारण ये ऑक्जेलिक एसिड को इफेक्ट नहीं कर पाएगा, मतलब ऑक्जेलिक एसिड आयनाइज होता रहेगा, आयनाइज होगा तो ऑक्जेलेट का कंसंट्रेशन ज्यादा होगा, ऑक्जेलेट का कंसंट्रेशन ज्यादा होगा तो कैल्शियम ऑक्जेलेट जो बन रहा है इसका आयनिक प्रोडक्ट ज्यादा होगा, मतलब कैल्शियम ऑक्जेलेट विल प्रेजेंट इन फॉर्म ऑफ प्रेसिपिटेट। व्हाइल जब हम यूज करेंगे कोई स्ट्रॉन्ग एसिड, जैसे हमने कहा कि हम कैल्शियम क्लोराइड और कैल्शियम नाइट्रेट यूज करेंगे, तब क्या होगा जब हम कैल्शियम क्लोराइड यूज करेंगे और कैल्शियम नाइट्रेट, तो जब कैल्शियम क्लोराइड यूज करेंगे तो जो प्रेसिपिटेट बनेगा वो किसका बनेगा, एसिटिक एसिड इज वीक एसिड। अभी हम देख रहे थे एसिटिक एसिड तो यहां बन रहा है, एसिटिक एसिड इज ए वीक एसिड देन ऑक्जेलिक एसिड, thus it does not suppress the dissociated oxalic acid, the concentration of oxalate ion is sufficient to keep ionic product greater than solubility product of calcium oxalate। agar hum calcium chloride use karenge, in case of calcium chloride HCl is formed which is strong acid and highly dissociated। agar hum piche jaake dekhen, agar yahan par CH3COOH ki jagah HCl बनने लगे, HCl अगर बनेगा तो ये ऑक्जेलिक एसिड को डिसोसिएशन को सप्रेस कर देगा। क्यों? क्योंकि HCl स्ट्रॉन्ग एसिड है, ये ऑक्जेलिक एसिड के डिसोसिएशन को सप्रेस करेगा। तो अब हमारे पास जो ऑक्जेलेट आयन है इनका कंसंट्रेशन क्या होगा, कम हो जाएगा, मतलब आयनिक प्रोडक्ट ऑफ कैल्शियम एंड ऑक्जेलेट विल बी लेसर देन सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट। तो इसीलिए जब हम कैल्शियम क्लोराइड लेते हैं तो वहां पर HCl बनता है, HCl के केस में जो प्रेसिपिटेट बनता है वो डिसॉल्व हो जाता है। यही केस होगा सेम जब हम कैल्शियम नाइट्रेट लेंगे, वहां पर एसिटिक एसिड की जगह HNO3 बनेगा, वो भी स्ट्रॉन्ग एसिड है, वो क्या करेगा ऑक्जेलिक एसिड को सप्रेस करेगा, ऑक्जेलिक एसिड के डिसोसिएशन को सप्रेस करेगा। तो ऑक्जेलेट और कैल्शियम का जो आयनिक प्रोडक्ट है वो कम हो जाएगा सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट से। क्यों? क्योंकि ऑक्सलेट आयन कम है। तो अब क्या होगा, ये जो हमारा जो प्रेसिपिटेट है ये सॉल्युबल होगा।
तो आप देख रहे हैं कि ऑक्जेलिक एसिड कॉज कंप्लीट प्रेसिपिटेशन ऑफ कैल्शियम ऑक्जलेट, लेकिन अगर हम कैल्शियम एसिटेट ले लें क्योंकि कैल्शियम, लेकिन अगर हम कैल्शियम क्लोराइड और कैल्शियम नाइट्रेट लेंगे तो कंप्लीट प्रेसिपिटेशन नहीं होगा। नेक्स्ट देखते हैं कॉमन आयन इफेक्ट। द सॉल्युबिलिटी ऑफ एनी स्लाइटली सॉल्युबल सॉल्ट कैन बी डिक्रीज्ड बाय एडिंग एन एक्सेस ऑफ आइदर ऑफ इट्स आयन। तो पहला आपने देखा कि प्रेसिपिटेशन में सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट का क्या रोल है। सेकेंड वन इज द कॉमन आयन इफेक्ट। प्रेसिपिटेशन में कॉमन आयन इफेक्ट का क्या रोल है। जब दो एक स्ट्रॉन्ग सब जैसे मान लीजिए एक स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक एसिड प्रेजेंट है, दो आयनाइजेबल सब्सटेंस प्रेजेंट है एक स्ट्रॉन्ग और एक वीक, तो जब स्ट्रॉन्ग आयनाइजेबल सब्सटेंस वीक के आयनाइजेशन को सप्रेस करता है दिस इज कॉमन आयन इफेक्ट। तो अब जैसे यहां पर हम देख रहे हैं कि आपने बी ए ले लिया, एक सब्सटेंस ले लिया जो बी ए था, ये आयनाइज हो रहा है बी प्लस और ए माइनस में, तो अगर हम इसका इक्विलिब्रियम पे सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट देखेंगे तो इट विल बी इक्वल टू कंसंट्रेशन ऑफ बी एंड इनटू कंसंट्रेशन ऑफ ए। तो अब अगर इसमें हम कोई कॉमन आयन ऐड करते हैं, जैसे हमने पीछे एक्सप्लेन कर दिया, चाहे वो बी प्लस हो या ए माइनस हो, तो वो क्या करेगा, वो आयनिक प्रोडक्ट बढ़ाएगा बी या ए। अगर हम बी ऐड कर रहे हैं तो बी आयन का अमाउंट बढ़ेगा, मतलब केस आयनिक प्रोडक्ट ऑफ बी इंटू ए बढ़ेगा, तो ये जो इक्विलिब्रियम है ये बैक शिफ्ट होगा और बी ए हमारा सॉलिड के फॉर्म में आ जाएगा। अगर हम इसमें एक कॉमन आयन ऐड करते हैं ए, तो ए क्या होगा, अगर वो स्ट्रॉन्ग है इससे बी ए, इससे स्ट्रॉन्ग डिसोसिएशन उसका है, उसमें ए प्रेजेंट है, तो ए जैसे बढ़ेगा वैसे क्या होगा, बी इंटू ए का मैग्नीट्यूड बढ़ेगा, जैसे आयनिक प्रोडक्ट बढ़ेगा ये इक्विलिब्रियम बैक शिफ्ट होगा और ये प्रेसिपिटेट फॉर्म कर जाएगा। तो ये जो कॉमन आयन इफेक्ट है ये आपका सॉल्युबिलिटी में या प्रेसिपिटेट फॉर्म करने में आपने देखा कि इंपॉर्टेंट है। और दूसरा कि जैसे कॉमन आयन इफेक्ट, आप आयनाइजेशन की बात करें, जैसे आप देखते हैं कि नंबर ऑफ ड्रग्स हैं जो हमारी वीक एसिड या वीक बेस है, जैसे आपने सुना होगा कि एस्प्रिन है, एस्प्रिन इज अब्सॉर्ब फ्रॉम हमारे स्टमक से अब्सॉर्ब होगी, तो जो एस्प्रिन है, एस्प्रिन हमारा वीक एसिड है बेसिकली, नंबर ऑफ ड्रग या तो वीक एसिड होती है या वीक बेस होती है, तो वीक एसिड है तो हमारे स्टमक में HCl प्रेजेंट है, HCl ने क्या किया, उसके आयनाइजेशन को सप्रेस किया। अब जो एस्प्रिन है वो किस फॉर्म में रही, वो अनआयनाइज्ड फॉर्म में रही, तो जो ड्रग्स हैं वो अनआयनाइज्ड फॉर्म में होंगी और वो एब्जॉर्ब होगी वहां पर। तो अब आपने देखा कि जो कॉमन आयन इफेक्ट है ये प्रेसिपिटेशन में रोल अपना, इसका मेजर रोल है। उसके बाद देखेंगे इफेक्ट ऑफ पीएच इन सॉल्युबिलिटी। पीएच का क्या रोल है, द सॉल्युबिलिटी ऑफ ए सॉल्ट विल बी डिक्रीज बाय एन इंक्रीज इन पीएच एंड वाइस वर्सा। डिक्रीज करेंगे जब, मेनली डिपेंड्स ऑन द एन आयन ऑफ द सॉल्ट विच इज a conjugate base of a weak acid or cation which is conjugate acid of a weak base. अब हम conjugate acid और base की बात करें, जैसे हमने suppose HA कोई acid ले लिया तो ये किस में dissociate होगा, H plus और A minus, तो अब A minus क्या होगा, ये H plus को grab कर सकता है या accept कर सकता है, तो एच ए एसिड का जो कॉन्जुगेट बेस हुआ वो क्या हुआ, ए माइनस हुआ। तो अब नेक्स्ट देखेंगे अगर हम कॉन्जुगेट एसिड की बात करें, जैसे हमने बी ओ एच ले लिया, तो अब ये बेस है, इसका कॉन्जुगेट एसिड क्या होगा, तो बी प्लस और ओ एच माइनस में डिसोसिएट करेगा बी ओ एच। बी ओ एच एक बेस था जो डिसोसिएट कर रहा है बी प्लस और ओ एच माइनस में, तो बी प्लस अब क्या होगा, ये OH को एक्सेप्ट कर रहा है, तो इस बेस का क्या होगा, ये कॉन्जुगेट एसिड बेस कॉन्सेप्ट है। तो यहां पर एसिड का कॉन्जुगेट बेस होगा, बेस का कॉन्जुगेट एसिड होगा, तो पीएच जैसे जैसे हम कहें कि एसिडिक ड्रग होंगी वो एसिडिक सब्सटेंस एसिडिक पीएच पर एब्जॉर्ब होंगी, एब्जॉर्बशन की बात कर रहे हैं। अगर डिसोसिएशन की बात करें तो जैसे कॉमन आयन लगता जाएगा, जैसे H+
बढ़ाते जाओ जहां पर एसिड ड्रग है, तो अगर एच प्लस बढ़ाते जाओगे तो उनका डिसोसिएशन क्या होगा, वो डिक्रीज होगा, मतलब सॉलिबिलिटी क्या होगी उनकी, डिक्रीज होगी। आयनाइजेशन कम होगा तो सॉलिबिलिटी क्या होगी, डिक्रीज होगी। नेक्स्ट आएंगे इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर ऑन सॉलिबिलिटी। जैसे जैसे आप टेम्परेचर को इंक्रीज करते जाएंगे सॉलिबिलिटी क्या होगी, वो बढ़ती जाएगी। द सॉलिबिलिटी ऑफ द प्रेसिपिटेट इंक्रीजेस विद द राइज इन टेम्परेचर। द इन्फ्लुएंस ऑफ टेम्परेचर इज स्मॉल इन केस ऑफ सम सब्सटेंसेस, बट विद सम सब्सटेंसेस इट इज क्वाइट अप्रिशिएबल। जैसे एग्जाम्पल के लिए द सॉलिबिलिटी ऑफ AgCl, जैसे यहाँ पर बेसिकली हम सिल्वर नाइट्रेट का यूज करके AgCl का प्रेसिपिटेट मिलता है, तो AgCl का हमने एग्जांपल पुट किया है, द सॉलिबिलिटी ऑफ AgCl एट 10 डिग्री सेंटीग्रेड एंड 100 डिग्री सेंटीग्रेड इज 1.72 एंड 21.1 mg पर लीटर, व्हाइल दैट ऑफ बेरियम सल्फेट इज 2.2 एंड 3.9 mg पर लीटर रेस्पेक्टिवली। तब आप हम देख रहे हैं कि जैसे हमने पहले 10 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर लिया और 100 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर लिया, तो ऑलमोस्ट मेजर डिफरेंस इन सॉलिबिलिटी। जैसे AgCl की सॉलिबिलिटी 10 डिग्री पर 1.72 थी, जब हमने टेम्परेचर बढ़ा के 100 डिग्री सेंटीग्रेड किया तो जो सॉलिबिलिटी है वो 21.1 mg पर लीटर हो गई। अब हम बात करेंगे बेरियम सल्फेट की। बेरियम सल्फेट की जो 10 डिग्री सेंटीग्रेड पर सॉलिबिलिटी थी वो 2.2 थी, और 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर जो सॉलिबिलिटी है वो 3.9 mg पर लीटर है। मतलब जैसे आप टेम्परेचर बढ़ाते जाएंगे सॉलिबिलिटी बढ़ेगी, लेकिन एक कंडीशन तक सब्सटेंस सैचुरेटेड स्टेट में रहेगा, उसके बाद अगर फर्दर आप सॉलिबिलाइज कराते हैं तो सब्सटेंस सुपर सैचुरेटेड स्टेट में आ जाएगा। मतलब फर्दर जब आप कूल करेंगे सॉल्यूशन को तो जो सब्सटेंस आपने डिसॉल्व किया है वो क्रिस्टलाइज हो जाएगा। इफेक्ट ऑफ द सॉल्वेंट अपॉन द सॉलिबिलिटी। सॉल्वेंट का भी इफेक्ट होता है, जैसे लाइक डिसॉल्व्स लाइक। अगर आपका पोलर सब्सटेंस होगा या पोलर सॉल्यूट होगा, आयनिक सॉल्यूट होगा, तो वो आयनिक सॉल्वेंट में डिसॉल्व करेगा। अगर नॉन पोलर सब्सटेंस है, ऑर्गेनिक सब्सटेंस है, तो वो नॉन पोलर सब्सटेंस में डिसॉल्व होगा। तो सॉल्युबिलिटी ऑफ मोस्ट इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स इज रिड्यूस्ड बाय द एडिशन ऑफ ऑर्गेनिक सॉल्वेंट सच एज एल्कोहल। यहाँ पर प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन में हम प्रेसिपिटेट कराने के लिए हम आयनिक सब्सटेंस की सॉल्युबिलिटी को रिड्यूस करते हैं। तो ये क्या हम क्या यूज करते हैं, वहां पर हम उसमें थोड़ा सा ऑर्गेनिक सॉल्वेंट यूज करेंगे। ऑर्गेनिक सॉल्वेंट क्या है, उस सब्सटेंस का आयनाइजेशन को कम करेगा और उसको प्रेसिपिटेट कराएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये बेसिकली जो हमारा यूज है वो क्या है कि सेकेंड फेज, मतलब अगर हमारा आयनिक है तो उसमें हमने ऑर्गेनिक फेज को ऐड कर दिया तो वो प्रेसिपिटेशन को क्या करेगा, प्रमोट करेगा। जैसे द एडिशन ऑफ एबव 20% बाई वॉल्यूम ऑफ इथेनॉल रेंडर्स द सॉलिबिलिटी ऑफ लेड सल्फेट प्रैक्टिकली नेग्लेजिबल, दस परमिटिंग क्वांटिटेटिव सेपरेशन। तो बेसिकली हम इथाइल एल्कोहल का यूज करते हैं यहाँ प्रेसिपिटेशन के केस में। नेक्स्ट डिटर्मिनेशन ऑफ एंड पॉइंट। अब जो वहां पे हमने इस चीज को ड्रॉप आउट किया था और आधा इस चीज को हम आगे डिस्कस करेंगे कि हम प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन के लिए जो एंड पॉइंट है वो कैसे हम डिटरमाइन करेंगे। तो एंड पॉइंट डिटरमिनेशन के लिए आपके बेसिकली तीन मेथड है यहाँ पर, मोहर मेथड, बुलहार्ड मेथड और फजांस मेथड। तो अलग अलग हम डिस्कस करेंगे तीनों को, किसका क्या एडवांटेज है, किसका क्या डिसएडवांटेज है, क्या लिमिटेशन है, किसके साथ क्या यूज करेंगे। अगर आपको क्लोराइड, ब्रोमाइड, आयोडाइड आपने देखा बेसिकली डिटेक्ट करने के लिए, तो किसके डिटेक्शन में हम कौन सा मेथड यूज करेंगे। तो फर्स्ट मेथड है जो मोहर मेथड है, डिपेंड्स अपॉन फॉर्मेशन ऑफ कलर्ड प्रेसिपिटेट। इसमें जो एंड पॉइंट हम डिटरमाइन करते हैं मोहर्स मेथड में, वो ऑन द बेसिस ऑफ फॉर्मेशन ऑफ कलर्ड प्रेसिपिटेट एक सुटेबल इंडिकेटर का यूज करते हैं और एंड पॉइंट पर ये कलर्ड प्रेसिपिटेट फॉर्म करता है। और नेक्स्ट वुलहार्ड मेथड। वुलहार्ड मेथड में हम क्या है, इसमें हम बेसिकली HNO3 यूज करते हैं। HNO3 की प्रेजेंस में या एसिड की प्रेजेंस में जो प्रेसिपिटेट होता है वो डिसॉल्व हो जाता है।
तो अब प्रेसिपिटेट डिसॉल्व हुआ तो हम कैसे डिटरमाइन करेंगे एंड पॉइंट? तो ये बेसिकली जो उलहर्ड मेथड है ये बैक टाइट्रेशन पर बेस्ड है, तो डिपेंड्स अपॉन फॉर्मेशन ऑफ सॉल्युबल कलर्ड कंपाउंड और कलर्ड कॉम्प्लेक्स आयन, इसमें कलर्ड सॉल्यूशन बनेगा। तो बेसिकली जो उलहर्ड मेथड है ये बैक टाइट्रेशन पर बेस्ड है। फजान मेथड्स में जो हम एंड पॉइंट निकालते हैं वो डिपेंड्स अपॉन फॉर्मेशन ऑफ कलर्ड एडजॉर्प्शन कंपाउंड। जो एडजॉर्प्शन कंपाउंड जो आपका प्रेसिपिटेट बन रहा है उस पे आपका जो इंडिकेटर है वो एड्सॉर्ब हो जाएगा और वो कलर देगा। तो फजान्स मेथड में डिपेंड्स अपॉन फॉर्मेशन ऑफ कलर्ड एड्सॉर्प्शन इन कंपाउंड, बेसिकली यूज ऑफ एड्सॉर्प्शन इंडिकेटर। इन दिस केस वी यूज एड्सॉर्प्शन इंडिकेटर। मोहर मेथड वॉज गिवन बाई कार्ल फ्रेडरिक मोहर। तो प्रिंसिपल ऑफ मोहर मेथड, इट इज वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट प्रेसिपिटेशन मेथड यूज फॉर क्वांटिटेटिव डिटरमिनेशन ऑफ हैलाइड आयन। इट वॉज डेवलप्ड बाय मोहर इन 1856। बेसिकली इट इज यूज फॉर द डिटरमिनेशन ऑफ हैलाइड आयन इन द फॉर्म ऑफ प्रेसिपिटेट। सिल्वर नाइट्रेट इज यूज एज प्रेसिपिटेटिंग एजेंट टू प्रेसिपिटेट द एनालाइट क्लोराइड आयन। यहाँ पर जो स्टैंडर्ड प्राइमरी स्टैंडर्ड सब्सटेंस यूज होगा वो सिल्वर नाइट्रेट यूज होगा, और सिल्वर नाइट्रेट का स्टैंडर्ड सॉल्यूशन हम यूज करेंगे एनालाइट सपोज क्लोराइड के एस्टिमेशन के लिए, और जो यहाँ पर इंडिकेटर यूज करेंगे वो क्रोमेट सॉल्यूशन इज यूज एज इंडिकेटर। जैसे पोटेशियम क्रोमेट इज यूज एज इंडिकेटर टू डिटरमाइन द एंड पॉइंट ऑफ रिएक्शन। The end point is activated when there is appearance of brick red precipitate of silver chromate. और end point कैसे determine करेंगे? When silver chromate is appeared as a precipitate and it will colored in brick red color. The following reaction take place. Initially we take NaCl which we have to determine the concentration of NaCl. Yeah, chloride ion we have to determine, then it will be titrated against standard AgNO3 and then AgCl precipitate will form and simultaneously NaNO3 will form. This AgNO3, when the milli equivalent of NaCl will be equal to milli equivalent of AgNO3 and further drop of AgNO3, it will react with the chromate solution and will form the precipitate of silver chromate, and it will indicate the end point and the color of silver chromate is brick red. Firstly, silver ion combines with chloride ion to form highly insoluble AgCl precipitate. जब हम precipitation की शुरुआत करते हैं, आपने देखा कि ब्यूरेट में जो आपका राइट साइड पे फिगर है इसमें आपने ब्यूरेट में AgNO3 लिया है और आपने जो कोनिकल है यहाँ पर NaCl लिया है विथ पोटेशियम क्रोमेट। आपने टाइट्रेशन स्टार्ट किया AgNO3 ड्रॉप बाय ड्रॉप आप कोनिकल में गिराना शुरू किया। जैसे ही आपका इक्विवेलेंस बराबर होगा तो शुरू में क्या होगा, जो आपका Ag है वो क्लोराइड के साथ प्रेसिपिटेट बनाता जाएगा। When all chloride ion consumed, then excess silver ion will react with chromate to form silver chromate. First of all, AgCl precipitation occurs. Sometimes even though silver chromate appears, then it immediately convert into AgCl. So, पहले क्या होता है कि अगर कहीं in case silver chromate बन भी रहा है तो जब तक पूरा AgCl बन नहीं जाएगा सिल्वर क्रोमेट प्रेसिपिटेट नहीं होगा। ये फिर से AgCl बना लेता है, जैसे ही पूरा पूरा क्लोराइड कंज्यूम होता है अब जो आपका सिल्वर है ये रिएक्ट करेगा क्रोमेट के साथ और सिल्वर क्रोमेट बनाएगा। व्हेन द होल ऑफ क्लोराइड हैज बीन यूज्ड अप सिल्वर क्रोमेट विल बी फॉर्म्ड एंड ब्रिक रेड क्लोरेशन ऑफ precipitate will coloration of precipitate will appear. Procedure क्या है? Dissolve 1.69 gram of
AgNO3 in little amount of distilled water. When it dissolve completely, then make it up to 100 ml with distilled water, it will produce 0.1 normal AgNO3 solution. तो आप ये कैसे क्वांटिटी का सिलेक्शन करते हैं, जैसे आपने 1.69 AgNO3 ले लिया, तो ये सिलेक्शन आपने 2 ग्राम क्यों नहीं लिया, आपने 1 ग्राम क्यों नहीं लिया, आपने 1.69 ग्राम ही क्यों ले लिया? क्यों? क्योंकि आपको जो सॉल्यूशन बनाना था वो आपको 0.1 नॉर्मल बनाना था। कैसे बनाया आपने 0.1 नॉर्मल? अगर आप जैसे AgNO3 का एटॉमिक वेट 107 है और नाइट्रोजन यहाँ पर 14 है, ऑक्सीजन 16 है, टोटल सम अप करेंगे तो ये 169 ग्राम होगा। अगर आप 169 ग्राम AgNO3 को लेंगे और 1000 ml में डिसॉल्व करेंगे तो वो 1 नॉर्मल सॉल्यूशन बनेगा। या आप कहें कि 1.69 आपने ग्राम ले लिया और आपको 100 ml में डिसॉल्व किया तो वो 0.1 नॉर्मल सॉल्यूशन बनेगा। ठीक है, मैं रिपीट कर रहा हूं, 169 ग्राम को आपने 1000 ml में डिसॉल्व किया तो वो 1 नॉर्मल बनेगा। आप 16.9 को 100 में डिसॉल्व करेंगे तो वो 1 नॉर्मल बनेगा। अब 1.69 को 100 में करेंगे तो वो 0.1 नॉर्मल बनेगा। तो ये रेशनल है, आपने यही क्वांटिटी क्यों ली, 1.69 ग्राम ही क्यों सेलेक्ट किया, अपने 1 ग्राम 2 ग्राम क्यों नहीं ले लिया? क्योंकि आपको जो सॉल्यूशन बनाना था अल्टीमेटली वो 0.1 नॉर्मल का बनाना था। क्यों? क्योंकि आप जब फॉर्मूला लगाओगे, मिलीक्विवेलेंट बराबर करोगे, मिलीक्विवेलेंट ऑफ स्टैंडर्ड इज इक्वल टू मिलीक्विवेलेंट ऑफ एनालाइट, तो वहां पर N1V1 इज इक्वल टू N2V2 आप पुट करोगे तो आपको वहां पर नॉर्मेलिटी पता होनी चाहिए। इसीलिए हम नॉर्मेलिटी को फ्रैक्शन में नहीं लेते, उसको कंप्लीट लेते, 0.1, 0.2, तो 0.1, 0.2, 0.05 या 1 नॉर्मल बनाने के लिए आपको मॉलिक्यूलर वेट के अकॉर्डिंग अमाउंट लेना होगा। कंसीडर दैट वी हैव टू डिटरमाइन द कंसंट्रेशन ऑफ क्लोराइड इन ए सैंपल ऑफ NaCl और KCl। फॉर दिस वे एक्यूरेटली 1.2 ग्राम ऑफ NaCl और 1.6 ग्राम ऑफ KCl एंड डिसॉल्व्ड इन डिस्टिल वाटर एंड मेक इट अप टू 250 ml विद डिस्टिल वाटर। अब आपने क्या किया, आपका जो भी एनालाइट था, सपोज हमें NaCl में क्लोराइड की कंसंट्रेशन डिटरमाइन करनी थी या आपका KCl में क्लोराइड की कंसंट्रेशन डिटरमाइन करनी थी, तो आपने एक्यूरेटली उसको ले लिया और उसको भी आप नॉर्मेलिटी के हिसाब से ही बनाते हैं कि आप 0.1 नॉर्मल, ऑल्दो उसमें कैलकुलेट करना होगा, उसमें NaCl क्लोराइड का अमाउंट वैरी कर सकता है, लेकिन उसको भी आप नॉर्मेलिटी के हिसाब से ही कैलकुलेट करते हैं। आपने 1.2 ग्राम ले लिया, 250 ml में डाल दिया NaCl का, अब इसका 50 ml आप कोनिकल में ट्रांसफर करोगे और इसमें 2 ml ऑफ पोटेशियम क्रोमेट सॉल्यूशन एज ए इंडिकेटर यूज करोगे और ब्यूरेट में AgNO3 फिल करोगे। अब आप देखो, आपको यहाँ डिटरमाइन करना है क्लोराइड का कंसंट्रेशन और आपको बन रहा है AgCl, तो क्लोराइड का कंसंट्रेशन कैसे डिटरमाइन करोगे? क्लोराइड का कंसंट्रेशन जैसे मैंने बताया कि मिलीक्विवेलेंट बराबर होते हैं। मिलीक्विवेलेंट बराबर मतलब मिलीक्विवेलेंट ऑफ एनालाइट इज इक्वल टू मिलीक्विवेलेंट ऑफ स्टैंडर्ड। जैसे इस रिएक्शन में हम बात करें तो मिलीक्विवेलेंट ऑफ NaCl बराबर इज इक्वल टू मिलीक्विवेलेंट ऑफ AgNO3 इज इक्वल टू मिलीक्विवेलेंट ऑफ AgCl। अब यहां पर अगर AgCl आयनाइज हो रहा है या NaCl आयनाइज हो रहा है तो वो आयनाइज होगा Na+ और Cl-, then milliequivalent of NaCl is equal to milliequivalent of Na+ is equal to milliequivalent of Cl-, मतलब अब क्लोराइड या सोडियम आयंस का भी milliequivalent बराबर होगा milliequivalent of NaCl के। तो आप यहाँ पर N1 is equal to N2 is equal to milliequivalent of क्लोराइड वहां रखेंगे तो वहां पर अननोन की कंसंट्रेशन, क्लोराइड की कंसंट्रेशन आपको मिल जाएगी। तो अब टाइट्रेशन कैसे करते हैं? नाउ स्टार्ट द टाइट्रेशन बाय ड्रॉप वाइज एडिशन ऑफ AgNO3 फ्रॉम ब्यूरेट विद कंटीन्यूअस शेकिंग ऑफ क्यूनिकल फ्लास्क। इट टाइम विल रीच व्हेन अ ब्रिक रेड कलर ऑफ नॉन यूनिफॉर्म इंटेंसिटी विल प्रोड्यूस। कंटीन्यूअस टाइट्रेशन टिल यूनिफॉर्म ब्रिक रेड कलर इज
produce, note the reading as this endpoint, perform blank titration and subtract the blank volume from the previous one. Blank का क्या concept है? Blank क्यों introduce किया गया? Blank इसलिए introduce किया गया कि हमने standard geometry ले लिया. अब हम analyte वहाँ से हटा देंगे. Analyte हमारा क्या था वहाँ पर? Initial था. Initial को वहाँ से हटा देंगे. अब हम AgCl को, AgNO3 को हम जो हमारा सॉल्वेंट है जिसमें हमने NaCl को लिया है उसके साथ इंडिकेटर डाल के टाइट्रेट कर लेंगे. क्यों? क्योंकि उसमें ऐसा कोई सब्सटेंस होगा जो AgNO3 के साथ रिएक्ट कर रहा होगा तो हमें नहीं पता चलेगा कोई ऐसा सब्सटेंस सॉल्यूट प्रेजेंट है जो स्टैंडर्ड से रिएक्ट कर रहा है. तो उसका अमाउंट निकालने के लिए कि सॉल्वेंट में कोई इंप्योरिटी प्रेजेंट है जो हिंडर कर रही है टाइट्रेशन को, जो स्टैंडर्ड के साथ रिएक्ट कर रही है, तो उसके अमाउंट को हम सब्सट्रैक्ट कर देंगे. इसीलिए हम ब्लैंक टाइट्रेशन को परफॉर्म करते हैं. तो अब नेक्स्ट, जैसे हमने बताया कि हम वीक करंट इक्वल करके आप क्वांटिटी डिटरमाइन कर सकते हो क्लोराइड. ठीक है, 1 एंगल ऑफ 0.1 नॉर्मल AgNO3 इक्वल टू 0.00358 ग्राम ऑफ क्लोराइड. आपने ब्रैकेट की बुक में या डिफरेंट डिफरेंट बुक्स में देखा होगा कि जब टाइट्रेशन होता है तो हमको लास्ट में एक लाइन ये देते हैं कि 1 एंगल ऑफ 0.1 नॉर्मल AgNO3 इज इक्विवेलेंट टू 0.00358 ग्राम ऑफ क्लोराइड. ये डाटा आया कहां से? ये डाटा मिलीक्विवेलेंट कैलकुलेट करें. जैसे आप n1 की बात करेंगे तो n यहाँ पर है 0.1 × V, मतलब जो मिलीक्विवेलेंट हुए AgNO3 के ये 0.1 हो गए और क्लोराइड के मिलीक्विवेलेंट कैसे निकालोगे? तो इसका वेट डिवाइडेड बाय इक्विवेलेंट वेट. इस केस में जो वेट और इक्विवेलेंट वेट होगा, मतलब आप अगर 35 ग्राम क्लोराइड लोगे तो वो एक इक्विवेलेंट, मैं रिपीट कर रहा हूँ, 35 ग्राम आप क्लोराइड लोगे तो एक इक्विवेलेंट होगा. मिली इक्विवेलेंट में कन्वर्ट कर रहे हैं तो मिली 1000 से डिवाइड करोगे तो ये हो जाएगा 0.0358 और आपका AgNO3 का जो मिली इक्विवेलेंट आया 0.1. अब इसको 0.1 करने के लिए आप फिर से 10 से डिवाइड करोगे तो जो क्लोराइड आ गया वो 0.003558. मतलब अल्टीमेटली ये जो क्वांटिटी है इसको आपको मेमोराइज नहीं करना है कि मतलब मेमोराइज करके आपने लिख लिया. ये कैलकुलेशन से आती है, कैलकुलेशन फ्रॉम द कैलकुलेशन फ्रॉम मिलीक्विवेलेंट. मिलीक्विवेलेंट ऑफ एनालाइट इज इक्वल टू मिलीक्विवेलेंट ऑफ आपका स्टैंडर्ड इज इक्वल टू मिलीक्विवेलेंट ऑफ आयंस. जैसे हमने ये कैलकुलेशन बताया कि क्लोराइड की मिलीक्विवेलेंट बराबर AgNO3 के मिलीक्विवेलेंट के. तो ये जो कैलकुलेशन है ये आपको मेमोराइज नहीं करना है. इस कैलकुलेशन क्या है, आपको जस्ट मिलीक्विवेलेंट से परफॉर्म करके ये क्वांटिटी आपको निकालनी है. नेक्स्ट, मेन फीचर ऑफ मोहर मेथड क्या है? आप जो सैंपल यूज करोगे किसका डिटेक्शन कर सकते हो? बेसिकली क्लोराइड और ब्रोमाइड को. इसको आयोडाइड आयोसाइनेट के डिटेक्शन के लिए यूज करेंगे. और ये आपने देखा डायरेक्ट टाइट्रेशन में आपने एनालाइट लिया, स्टैंडर्ड सब्सटेंस लिया और उसको इंडिकेटर डाल के डायरेक्ट टाइट्रेट किया. पीएच आप कौन सा लेंगे? पीएच इंपॉर्टेंट है. हम मोहर मेथड को एसिडिक पीएच पे परफॉर्म नहीं कर सकते. क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो हमारा प्रेसिपिटेट बनेगा वो डिसॉल्व हो जाएगा, तो इसलिए हम न्यूट्रल और स्लाइटली एल्केलाइन यूज करेंगे. इंडिकेटर आपने देखा, इंडिकेटर आप पोटेशियम क्रोमेट यूज करोगे तो स्टैंडर्ड सॉल्यूशन होगा वो, इट विल बी स्टैंडर्ड AgNO3 और जो कलर आएगा वो आपका ब्रिक रेड कलर आएगा. लिमिटेशन क्या है? आपका पीएच है. मोहर मेथड शुड बी डन इन न्यूट्रल और स्लाइटली एल्केलाइन मीडियम. पीएच जो आपका होगा वो 6.529 होगा और एसिडिक पीएच हम यूज नहीं करेंगे. क्यों नहीं यूज करेंगे? The chromate ion changes into acid chromate and then dichromate. Both these form soluble
salt with silver ion, and so no colored precipitate will form at the end point. If we choose the acidic pH, then precipitate will dissolve on acidic pH, and we can't be able to see the color change at the end point. To overcome this, we add calcium carbonate to neutralize the solution. इसका एक तरीका है, इसका एक solution है कि आप calcium chloride को add कर, calcium chloride क्या करेगा, जो acidic pH था, इसको neutral pH की तरफ ले जाएगा, तो आपका जो end point precipitate बना, जो dissolve हो रहा था, dissolve नहीं होगा. Next case है, अगर आप उसको basic pH पर perform करोगे, pH आपका 9 से ज्यादा होगा. If the solution is basic, अगर solution basic है, then the AgNO3 forms silver oxide, जो आपका AgNO3, मतलब जैसे ही Ag excess हुआ, AgCl से ज्यादा, जैसे Ag excess हुआ, तो ये silver hydroxide बना लेगा. तो अब इसको कैसे overcome करेंगे? To overcome dilute nitric acid is added to neutralize. यहाँ पर अगर pH आपका basic हो गया, तो यहाँ पर हम dilute नाइट्रिक एसिड एज ऐड करके उसको फिर से क्या करेंगे, न्यूट्रल की तरफ ले जाएंगे. नेक्स्ट, दिस मेथड इज नॉट सुटेबल फॉर आयोडाइड्स बिकॉज़ द कलर ऑफ प्रेसिपिटेट ऑफ एजीआई इज सिमिलर टू पोटेशियम क्लोराइड सॉल्यूशन. आपने देखा कि क्लोराइड और ब्रोमाइड का भी डिटेक्शन कर सकते हैं, आयोडाइड का डिटेक्शन नहीं कर सकते, क्योंकि एजीआई का जो कलर है वो सिमिलर होगा जो आपका इंडिकेटर बन रहा है, जो सिल्वर क्रोमेट बन रहा है पोटेशियम क्रोमेट सॉल्यूशन से. तो पोटेशियम क्रोमेट और एजीआई का दोनों का जो कलर सेम है, इसलिए आप एंड पॉइंट डिटेक्ट नहीं कर पाओगे. इसीलिए हम आयोडाइड का डिटेक्शन इस मेथड से नहीं करते. फॉर टाइट्रेटिंग क्लोराइड एंड ब्रोमाइड ऑफ बेरियम द सॉल्यूशन इज ट्रीटेड विद स्लाइट एक्सेस ऑफ पोटेशियम सल्फेट. दिस इज ड्यू टू इनसॉल्युबल नेचर ऑफ बेरियम सल्फेट then silver chromate and will be precipitated earlier. तो अगर हम barium use करते हैं, तो barium sulfate earlier precipitate हो जाएगा. किससे? आपका chromate से, silver chromate से पहले. तो हम क्या करते हैं इस केस में? The solution is treated with excess of potassium sulfate. तो इसको अगर आप chloride, bromide, barium के form में मुहर में प्रोसेस कर रहे हो, तो वहां पर आपको पहले पोटेशियम सल्फेट को ऐड करना पड़ेगा. नेक्स्ट, सिल्वर क्रोमेट इज मोर सॉल्युबल देन सिल्वर क्लोराइड, सो दैट नो सिल्वर क्रोमेट बी प्रेसिपिटेटेड अंटिल आयल क्लोराइड आयन हैव बीन प्रेसिपिटेटेड एज AgCl प्रोवाइडेड दैट क्रोमेट कंसंट्रेशन शुड बी एडजस्टेड टू मेक सिल्वर क्रोमेट फॉर्म ओनली एट द एंड पॉइंट. And so prevent error in the end point, 1 ml of 5% potassium chromate solution is suitable. Indicator के लिए हम क्यों आपका silver chromate, potassium chromate, silver chromate में convert हो रहा है? तो complete precipitation के लिए अगर AgCl complete हो जाए precipitation, chloride का AgCl के form में Ag chromate के साथ ना जाए, इसके लिए हम one पहले end point के पहले AgCl क्रोमेट के साथ ना रिएक्ट करें, इसके लिए हम 1.5% K2CrO4 सॉल्यूशन ऐड करते हैं. दिस ट्रांजिशन कांट बी कैरीड आउट इन प्रेजेंस ऑफ अमोनिया बिकॉज़ अमोनिया एक्ट एज एन चिलेटिंग रिएजेंट एंड इट कैन फॉर्म लिगेंड. अमोनिया के साथ नहीं मिल सकते कि अमोनिया चिलेट फॉर्म कर लेता है, तो वी कांट बी एबल टू डिटरमाइन द एंड पॉइंट. इट कांट बी कैरीड आउट of reducing agent because जो आपका chromate है आपको Cr plus 3 में reduce हो जाएगा, इसीलिए reducing agent की presence में भी हम ये titration perform नहीं कर सकते. Applications क्या है? Some of the important drugs determined by this method are NaCl and dextrose injection. Dextrose injection, Mohr method से हम NaCl में chloride का detection, dextrose injection ऐसे used for estimation of chloride in body fluids. Body fluids में chloride estimation के लिए used for estimation of chromate ions. It is useful for estimation of sodium chloride and KCl in electrolytic combination. Next method है for the detection of end point is Wohlhardt method. Wohlhardt method को
was developed by Olhart in 1874. It was developed for estimation of silver in the process of dilute HNO3 by migrating against standard thiocyanate. मैंने बुलहार्ट पहले मोहर मेथड में बताया था कि अगर आप एसिडिक पीएच ले लेंगे तो एसिडिक पीएच में जो आपका सिल्वर क्लोरेट बन रहा है वो डिसॉल्व हो जाएगा, आप एंड पॉइंट डिटेक्ट नहीं कर पाओगे। तो इसके लिए अगर आप एसिडिक पीएच यूज करते हो तो उसके एंड पॉइंट के डिटेक्शन के लिए बुलहार्ट ने मेथड डेवलप किया जिसमें हम पहले सॉल्यूशन को जो आपका एनालाइट है स्टैंडर्ड सोडियम थायोसाइनेट से टाइट्रेट करते हैं और जो आपका इंडिकेटर होगा वो फेरिक सॉल्ट होगा Fe प्लस, जैसे मैंने अभी फेरिक और फेरस बताया, जो ज्यादा बैलेंस हो वो फेरिक कहलाएगा, कम बैलेंस ही मतलब फेरस कहलाएगा। तो फेरिक एलम यूज करते हैं एज अ इंडिकेटर, इट इज कैरिड आउट इन एसिडिक मीडियम इन ऑर्डर टू प्रिवेंट द हाइड्रोलिसिस ऑफ फेरिक आयन। और यहां पर हम एसिडिक मीडियम को लेते हैं क्योंकि जो हमारा फेरिक आयन है हाइड्रोलिसिस ना हो इसलिए हम एसिडिक मीडियम को लेते हैं। तो अल्टीमेटली जो हार्ड हाइड्रेशन है ये इन द प्रेजेंस ऑफ स्टैंडर्ड थायोसाइनेट में हम हैलाइड को टाइट्रेट करते हैं और जो इंडिकेटर लेते हैं वो फेरिक सॉल्ट इंडिकेटर होगा। दिस मेथड यूजेस अ ट्रैप टाइट्रेशन और इनडायरेक्ट टाइट्रेशन विद पोटेशियम थायोसाइनेट एंड इज सुटेबल फॉर डिटरमिनेशन ऑफ क्लोराइड ब्रोमाइड एंड आयोडाइड्स। अब आपने देखा कि मोहर मेथड में आयोडाइड का डिटेक्शन नहीं कर सकते हो लेकिन बुलहार्ट मेथड में आप आयोडाइड को डिटेक्ट कर सकते हो और एसिडिक सॉल्यूशन में भी कर सकते हो। क्यों? क्योंकि यहां पर एजीआई का प्रेसिपिटेट नहीं बन रहा है, आपने थायोसाइनेट लिया तो आप थायोसाइनेट का प्रेसिपिटेट बनेगा तो आपका जो एंड पॉइंट की प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो गई। बुलहार्ट इन प्रोसेस फॉर एसेसिंग क्लोराइड bromine and iodide in the form of halide by precipitating excess silver nitrate and using a potassium thiocyanate or ammonium thiocyanate solution to titrate excess in the presence of dilute HNO3. Iska principle kya hai? Analyte is treated with measured excess of silver nitrate. Humne pehle yahan par back titration ka concept use ho raha hai. Analyte ko humne excess ट्रीट किया सिल्वर नाइट्रेट के साथ, सिल्वर में Ag+ और NO3 प्रेजेंट है। अब आपका जो प्रेसिपिटेट आएगा वो HCl का है, आपका जितना भी हैलाइड सैंपल में प्रेजेंट था ये सब का सब सिल्वर नाइट्रेट से रिएक्ट कर चुका है और आपका प्रेसिपिटेट बना चुका है सिल्वर हैलाइड। अब जो एक्सेस Ag है, एक्सेस सिल्वर प्रेजेंट है, अनरिएक्टेड सिल्वर आयन आर ट्रीटेड विद स्टैंडर्ड सॉल्यूशन ऑफ थायोसाइनेट, अब पोटेशियम सोडियम थायोसाइनेट ले सकते हैं और इंडिकेटर होगा फेरिक आयन। और अब जब आपका प्रेसिपिटेट एक्सेस जो एजी है वो बनाएगा थायोसाइनेट के साथ सिल्वर थायोसाइनेट। व्हेन ऑल द सिल्वर हैज बीन कंज्यूम्ड, आपने एक्सेस लिया था, एक्सेस रिएक्ट किया थायोसाइनेट के साथ, आपके पास दो चीजें आएंगी, AgCl बना फर्स्ट स्टेप में फर्स्ट हाइड्रेशन में, सेकेंड जो एक्सेस को यूज करके टाइट्रेट किया गया उसमें आपका सिल्वर थायोसाइनेट बना। व्हेन ऑल द सिल्वर हैज बीन कंज्यूम्ड देन अपॉन फर्दर एडिशन ऑफ HCN रिएक्शन टेक्स प्लेस बिटवीन फेरिक आयन। अब आपका जैसे ही हाइड्रेशन कंप्लीट हुआ, अब जैसे आपने अगली ड्रॉप गिराई स्टैंडर्ड थायोसाइनेट की, ये क्या करेगी आपका इंडिकेटर से रिएक्ट करेगी और फेरिक थायोसाइनेट बनाएगी जो आपका रेड कलर होगा जो आपको बताएगा कि ये एंड पॉइंट है। आपका जो एंड पॉइंट की प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो गई, आपने बैक टाइट्रेशन किया, बैक टाइट्रेशन में आपने क्या किया एक्सेस में यूज किया आपने AgNO3, एक्सेस में यूज किया, पहले आपका सैंपल टाइट्रेट होगा मतलब जो क्लोराइड हैलाइड प्रेजेंट है वो टाइट्रेट होंगे, उसमें Ag कंज्यूम होगा, अब जो Ag बचा रहेगा वहां से उसका टाइट्रेशन हम साइनेट से करेंगे और सिल्वर थायोसाइनेट का प्रेसिपिटेट बनेगा जैसे अगली ड्रॉप हम सिल्वर थायोसाइनेट की गिराएंगे। ये अब मिलीक्विवेलेंट इसके जैसे ज्यादा हुए ये फेरिक से रिएक्ट करेगा और रेड कलर का फेरिक थायोसाइनेट का प्रेसिपिटेट बना देगा। द फॉर्मेशन ऑफ रेड कलर कॉम्प्लेक्स डिनोट्स द एंड पॉइंट।
अब देखेंगे हम प्रिपरेशन 1.1 मोलर AgNO3, AgNO3 कैसे बनाएंगे, 1.69 ग्राम AgNO3, मैंने रेशनल बताया कि 1.69 ग्राम ही क्यों लेते हैं, 1 ग्राम क्यों नहीं लेते, 2 ग्राम क्यों नहीं लेते, 5 ग्राम क्यों नहीं लिया, क्यों, क्योंकि आपको नॉर्मलिटी को फ्रैक्शन में नहीं लेना है, आपको इंटीग्रल फॉर्म में लेना, पॉइंट में ले सकते हो 0.1, 0.2, 0.05, 0.5, तो आपको मॉलिक्यूलर वेट के हिसाब से ये क्वांटिटी डिटरमाइन करने पड़ेगी। अगर आप 1-2 ग्राम लोगे तो आपकी नॉर्मलिटी मोलरिटी ये फ्रैक्शन में आ जाएगी, मिलीक्विवेलेंट फ्रैक्शन में आ जाएंगे, इसीलिए हम 1.69 ग्राम प्रेफर करते हैं। ये तो उसके बाद प्रिपरेशन ऑफ 0.1 नॉर्मल पोटेशियम थायोसाइनेट वेट एक्यूरेटली 0.97 ग्राम पोटेशियम थायोसाइनेट, यहां पर भी हम देख रहे हैं पोटेशियम थायोसाइनेट का मॉलिक्यूलर वेट 97 है, इस बेसिस पर हमने 0.97 लिया जिसको हमने 100 लेवल तक डाइल्यूट किया तो ये 0.1 नॉर्मल बन जाएगा। प्रोसीड्योर क्या है, आपने पोटेशियम थायोसाइनेट को ब्यूरेट में फिल किया, ट्रांसफर 55 ml एक्सेस ऑफ 0.1 नॉर्मल AgNO3 सॉल्यूशन इनटू मॉलिक्यूल एंड 10 ml ऑफ डाइल्यूट HNO3 एसिडिक मीडियम ले लिया। नाउ ऐड 1 ml ऑफ फेरिक सॉल्ट एज एन इंडिकेटर टू मॉलिक्यूल क्रॉस टू टाइट्रेट द कंटेंट्स विद टाइट्रेंट पोटेशियम थायोसाइनेट, एड फ्यू ml ऑफ नाइट्रोबेंजीन टू प्रिवेंट द इंटरफेरेंस विद क्लोराइड इंप्योरिटीज। में भी अगर आपके सॉल्वेंट में या कभी कभी क्या है हमारे वाटर में क्या प्रेजेंट होती है क्लोराइड इंप्योरिटीज, तो इनका इंटरफेरेंस ना हो टाइट्रेशन में तो हम प्रायरली क्या ऐड कर लेते हैं, नाइट्रोबेंजीन। व्हेन देयर इज परमानेंट अपीयरेंस ऑफ रेड कलर देन स्टॉप द टाइट्रेशन एंड नोट द रीडिंग, परमानेंट ब्लैंक टाइट्रेशन एंड सब्सट्रैक्ट द ब्लैंक वॉल्यूम फ्रॉम द प्रीवियस वॉल्यूम एंड कैलकुलेट द कंसंट्रेशन ऑफ सिल्वर प्रेजेंट इन द सैंपल। मैंने ब्लैंक का कॉन्सेप्ट बताया कि आपकी अगर सॉल्यूट में कोई भी सब्सटेंस कोई भी आयन प्रेजेंट है जो आपका सिल्वर के साथ रिएक्ट हो रहा है तो आपके मिलीक्विवेलेंट कम हो जाएंगे, एग्जैक्ट मिलीक्विवेलेंट जो टाइट्रेशन में आने चाहिए वो अब कम हो गए तो आपका एग्जैक्ट कंसंट्रेशन एग्जैक्ट अमाउंट एनालाइट का नहीं पता चलेगा। अब हम क्या करेंगे, ब्लैंक परफॉर्म करेंगे, पहले एनालाइट को हटा देंगे, हटाने के बाद स्टैंडर्ड से आपको सिर्फ वहां पर आपका इंडिकेटर होगा और सॉल्वेंट होगा, आप इसको टाइट्रेट करेंगे, अगर कोई सॉल्वेंट में इंटरफेयरिंग सब्सटेंस प्रेजेंट होगा जो प्रेसिपिटेट फॉर्म कर रहा होगा तो आपको पता चल जाएगा, इसके मिलीक्विवेलेंट टोटल मिलीक्विवेलेंट से माइनस कर देंगे तो एग्जैक्ट मिलीक्विवेलेंट ऑफ एनालाइट आपको मिल जाएगा। कैलकुलेट द परसेंटेज ऑफ सिल्वर इन द सैंपल, अब यहां पर भी आया 1 ml ऑफ 0.1 नॉर्मल पोटेशियम थायोसाइनेट इज इक्विवेलेंट टू 0.0108 ग्राम ऑफ सिल्वर, ये कैसे आपको मेमोराइज करता है, नहीं मेमोराइज करता है, क्यों, क्योंकि मिली इक्विवेलेंट ऑफ पोटेशियम थायोसाइनेट इज इक्वल टू मिली इक्विवेलेंट ऑफ सिल्वर, सिल्वर का मॉलिक्यूलर वेट कितना है 107.8, सिल्वर का एटॉमिक वेट अगर आप इक्विवेलेंट वेट के बराबर क्वांटिटी ले लेते हो तो ये एक इक्विवेलेंट कहलाएगा, मिली करना है 1000 से डिवाइड कर देंगे तो ये एक मिली इक्विवेलेंट हो जाएगा, 0.1 करना है और 10 से डिवाइड कर देंगे तो 0.1 मिली इक्विवेलेंट हो जाएगा। देन कैलकुलेशन आया 1 ml ऑफ 0.1 नॉर्मल पोटेशियम थायोसाइनेट इज इक्विवेलेंट टू 0.0108 ग्राम ऑफ सिल्वर, आपको मेमोराइज नहीं करना है सिर्फ मिली इक्विवेलेंट से कैलकुलेट करना है कि मिली इक्विवेलेंट कैसे हम इक्वलाइज करेंगे रिएक्शन में। तो अब क्या फीचर्स थे बेसिकली वुलहार्ड मेथड के, आपने जितने भी हैलाइड्स थे चाहे वो क्लोराइड ब्रोमाइड आयोडाइड आयोडाइड का जो प्रॉब्लम मुहर में सॉल्व हो गया उसको भी आप डिटेक्ट कर पाएंगे एंड थायोसाइनेट्स को, ये इनडायरेक्ट टाइट्रेशन है बेसिकली बैक टाइट्रेशन है, एसिडिक यूज करते हैं, इंडिकेटर एरिक यूज करते हैं, स्टैंडर्ड सॉल्यूशन अमोनियम थायोसाइनेट पोटेशियम थायोसाइनेट का यूज करते हैं, कलर एट पॉइंट अपीयरेंस ऑफ रेड कलर फेरिक
क्लोराइड में सैंपल्स फॉर क्लोराइड यू में आल्सो डिटेक्ट अदर हैलाइड्स हाइड्राइड्स एंड एक्सेस ऑफ सिल्वर इज देन बैक दैट इट इज यूजिंग ए स्टैंडर्डाइज्ड सॉल्यूशन ऑफ पोटेशियम और अमोनियम थायोसाइनेट विद फेरिक आयन एज अ इंडिकेटर अमाउंट ऑफ सिल्वर दैट इज प्रेसिपिटेटेड विद क्लोराइड in sample solution is calculated by subtracting the excess silver from the original silver content. आपने blank भी अगर perform किया है तो blank को भी इसमें से minus करेंगे. अगर आपने blank necessary perform करना है तो blank को भी यहाँ पर इस milliequivalent quantity से minus करेंगे तो आपको exact quantity पता चल जाएगी halides की. Next, modified Wohlhardt method. When chloride are analyzed, the Wohlhardt method has to be slightly modified. During titration, the solution is in contact with two precipitates simultaneously, AgCl and silver chloride, silver thiocyanate, which have different solubility. Silver thiocyanate is less soluble than silver chloride. So after titration, the excess thiocyanate ion reacts with AgCl in precipitate and red color of iron thiocyanate complex gradually disappear. अब धीरे-धीरे जो आपका iron thiocyanate होता था जिसको आप final precipitate मान रहे थे ये क्या हो रहा है धीरे-धीरे dissolve हो रहा है. अब ये difficult हो गया chloride के केस में सिर्फ AgCl chloride के केस में तब आप slightly modifications करेंगे method. तो ये मॉडिफाइड Wohlhardt मेथड है. अब क्या करेंगे एडिशन ऑफ नेक्स्ट पोर्शन ऑफ थायोसाइनेट रिस्टोर्स इट बट आफ्टर शॉर्ट टाइम द प्रोसेस रिपीट्स दिस कुड लीड टू ह्यूज एरर इन द एनालिसिस. मतलब आपका जो सिल्वर थायोसाइनेट बनना था ये AgCl में बैक जा रहा है सिल्वर थायोसाइनेट डिग्रेड हो रहा है. आपने एंड पॉइंट किस पे किस बेस पे डिटेक्ट किया था ये डिटेक्ट किया था सिल्वर थायोसाइनेट जब फाइनल बनना था फिर से रिवर्ट बैक होकर AgCl बना रहा है. तो अब हम क्या करेंगे टू अवॉइड दिस बिफोर टाइट्रेशन विद थायोसाइनेट एड ए सॉल्यूशन ऑफ फ्यू एमएल ऑफ एन ऑर्गेनिक लिक्विड क्लोरोफॉर्म नाइट्रोबेंजीन दिस डज नॉट मिक्स विद वाटर दिस कंपाउंड विल मॉइस्टन द सरफेस ऑफ प्रेसिपिटेट फॉर्मिंग ऑन इट्स फिल्म लेयर इनसॉल्युबल इन वाटर एंड दस आइसोलेटिंग इट फ्रॉम द सॉल्यूशन दिस effectively prevents the exchange of ions between precipitate of solution. मतलब final जब silver thiocyanate बनना इसके ऊपर organic phase की layer हो अब ये फिर से दोबारा chloride के साथ इसको silver को जाने नहीं देगा AgCl का precipitate नहीं बना ले तो आपको solution मिल गया. क्या solution मिल गया आपको add करना है chloroform या nitrobenzene. तो ये modified Wohlhardt method है for the detection of particularly chloride. Limitation of Wohlhardt method can't be used where the solution has to be neutral. आपने देखा इसको हम neutral में नहीं use कर सकते लेकिन मोहर method basically हम neutral pH पे perform करते थे ये स्थिर pH पे और ये time का क्यों क्योंकि आपको दो titration perform करने एक आपने पहले titration perform किया excess डाला फिर उसको back titrate किया और AgCl के केस में एक स्टेप बढ़ गया आपने ऑर्गेनिक लेयर ऐड की तो ये टाइम कंज्यूमिंग है ये लिमिटेशंस हैं Wohlhardt मेथड की. नेक्स्ट आएंगे एप्लीकेशंस क्या है सल्फोनामाइड डेरिवेटिव्स कैन बी एनालाइज्ड बाय सिटी सल्फोनामाइड ड्रग्स हैं अब यू कैन बी एनालाइज्ड यूजिंग Wohlhardt मेथड. दिस मेथड हैज एप्लीकेशन इन एस्टीमेशन ऑफ फेरिक आयन इन हेमटैनिक्स जितने भी हेमटैनिक्स हैं जैसे आयरन डिफिशियंसी में यूज होते हैं उसमें आप फेरिक आयन के डिटेक्शन में इसको एस्टीमेशन में यूज कर सकते हो. मॉडिफाइड Wohlhardt मेथड कैन बी यूज्ड फॉर एस्टीमेशन ऑफ फॉलोइंग ड्रग. मॉडिफाइड Wohlhardt मेथड का यूज करेंगे एमिनोफाइलिन दिस इज ब्रांकियोडायलेटर. नेक्स्ट आएंगे एमिनोफाइलिन इंजेक्शन एमिनोफाइलिन टेबलेट एंड सोडियम क्लोराइड. बेसिकली जो मॉडिफाइड क्लोराइड का डिटेक्शन करना है तो आपको मॉडिफाइड Wohlhardt आप प्रेफर करेंगे Wohlhardt मेथड के ऊपर. थर्ड मेथड इज फजांस मेथड व्हिच इज गिवन बाय कैजिम फजांस. इट वाज डेवलप्ड बाय फजान इन 1922-1924. दिस मेथड एम्प्लॉयज एडसॉर्प्शन इंडिकेटर फॉर डिटेक्शन ऑफ एंड पॉइंट. आई एम रिपीटिंग एडसॉर्प्शन
नॉट एब्जॉर्ब्स, जो प्रेसिपिटेट बन रहा है उसकी सरफेस पे ये एड्सॉर्ब होंगे और एड्सॉर्ब होकर कलर इंपार्ट करेंगे, तो आप उस कलर से डिटेक्ट करोगे कि आपका एंड पॉइंट। बेसिकली द इंडिकेटर इज एड्सॉर्ब ऑन द सरफेस ऑफ प्रेसिपिटेट फॉर्म एंड द एंड पॉइंट इज डिटेक्टेड ऑन दिस बेसिस। तो आप जैसे ही वो प्रेसिपिटेट फॉर्म होगा, आपका इंडिकेटर एड्सॉर्ब होगा, उसका कलर सॉल्यूशन फॉर्म में दूसरा रहेगा, एड्सॉर्प्शन फॉर्म में दूसरा रहेगा, तो आप कलर से डिटेक्ट कर पाओगे कि हमारा प्रेसिपिटेट फॉर्म हो गया। प्रिंसिपल क्या है? द एक्शन ऑफ एड्सॉर्प्शन इंडिकेटर इज बेस्ड अपॉन द फैक्ट दैट द एंड पॉइंट द इंडिकेटर गेट एड्सॉर्ब ऑन द सर्फेस ऑफ प्रेसिपिटेट एंड देयर इज कलर चेंज। Various indicators like indicators वो fluorescein, fluorescein, dichlorofluorescein can be used to detect the endpoint. Mechanism of adsorption. Let us consider the titration between sodium chloride and silver nitrate. When a chloride salt reacts with silver ion, there is formation of insoluble AgCl precipitate. The ion surrounding the layer of precipitate constitute प्राइमरी एब्जॉर्ब लेयर। हम इस फिगर से थोड़ा सा समझेंगे कि जैसे हमने टाइट्रेशन स्टार्ट किया आपने सिल्वर नाइट्रेट और NaCl का, तो आपका AgCl का आपका प्रेसिपिटेट बनेगा, तो इनिशियल जो क्लोराइड आयन होंगे वहां एक्सेस में है, तो AgCl के सरफेस पे क्लोराइड आयन लेयर बनाएंगे और इसका जो काउंटर आयन होगा वो Na होगा जो सेकेंडरी लेयर बनाएगा इसके ऊपर। तो पहले AgCl का प्रेसिपिटेट है, इसके ऊपर काउंटर आयन है क्लोराइड प्रेसिपिटेट बना रहे, उसके ऊपर Na प्रेसिपिटेट बनाएगा। अब जैसे ही ये क्लोराइड कंप्लीटली न्यूट्रलाइज हो गया, मतलब क्लोराइड का कंसंट्रेशन खत्म हो गया, सिल्वर नाइट्रेट ऐड कर रहे हो, AgCl बन रहा है, बन जा रहा है, जैसे ही क्लोराइड खत्म हुआ ये जो लेयर है ये लेयर का अरेंजमेंट भी चेंज होगा। जैसे क्लोराइड क्लोराइड बाहर रहने को नहीं, अब क्लोराइड प्रेजेंट ही नहीं रहेगा, तो क्लोराइड तो कंज्यूम हो गया पूरा का पूरा। अब जैसे ही आपने सिल्वर नाइट्रेट की गिराई, प्रेसिपिटेट बना, अब इस प्रेसिपिटेट के ऊपर जो काउंटर आयन आएगा वो सिल्वर आएगा क्लोराइड की जगह, क्यों? क्लोराइड कंज्यूम हो चुका है, अब क्या बचा है? सिल्वर बचा है। सिल्वर का काउंटर आयन कौन सा होगा? नाइट्रेट। अब मैकेनिज्म क्या होगा? जैसे ही सिल्वर आयन प्रेजेंट है, क्यों सिल्वर आयन प्रेजेंट है? क्योंकि आप ऊपर से गिरा रहे स्टैंडर्ड सॉल्यूशन आपके एनालाइट में, जैसे मिली क्यों बराबर हुए स्टैंडर्ड के, आपकी ड्रॉप जैसे आप गिराई इसकी स्टैंडर्ड की, वहां आपका AgNO3 में Ag प्रेजेंट है, तो Ag आपका प्रेसिपिटेट के चारों तरफ लेयर बना लेगा। अब इस Ag के ऊपर आपका एनायनिक इंडिकेटर एब्जॉर्ब होगा, जैसे एब्जॉर्ब होगा वो एंड पॉइंट तो मैकेनिज्म ऑफ इट तो क्या हुई? एज द प्रेसिपिटेशन प्रोसीड एंड रीचेस नियर कंप्लीशन देयर इज डिक्रीज इन क्लोराइड आयन कंसंट्रेशन एंड द आयन इन द प्राइमरी लेयर आर रिप्लेस बाय अपोजिट चार्जेस, द न्यूली फॉर्मड क्लोराइड एज सेकेंडरी एड्सॉर्ब। पहली प्राइमरी एड्सॉर्ब काउंटर आयन की थी, नेक्स्ट लेयर कौन सी है? सेकेंडरी एड्सॉर्ब लेयर। ऑल द क्लोराइड हैज बीन कन्वर्टेड टू AgCl, देन द इंडिकेटर गेट एड्सॉर्ब टू सेकेंडरी लेयर एंड कॉजेस कलर चेंज। दिस पॉइंट इज कॉल्ड एंड पॉइंट। This point is called end point. The best known adsorption indicator is fluorescein, which is used to indicate the equivalence point in the titration of chloride with Ag+. Fluorescein is a weak acid which partially dissociates water to form fluorescein ion. अब देख रहे हैं कि जो है ये dissociate होकर क्या बना रही है? फ्लोरोसिनेट आयन बना रही है जो एनायनिक है। अब ये Ag+ के ऊपर एब्जॉर्ब होगी, क्यों? Ag+ क्या है? पॉजिटिव चार्ज इंपार्ट किया AgCl के ऊपर, सेकेंडरी लेयर में कौन सा था?
फ्लोरोसिन आ जाएगा जो नाइट्रेट को एक्सप्रेस करके इट हैज अ येलो कलर इन द सॉल्यूशन, जो कलर होगा वो येलो ग्रीन कलर होगा, तो आप एंड पॉइंट डिटरमाइन कर पाएंगे. व्हेन क्लोराइड इज कनेक्टेड विद Ag+ इन प्रेजेंस ऑफ फ्लोरोसिन द नेगेटिवली चार्ज फ्लोरोसिनेट आयन आर इनिशियली रिपेल्ड बाय द नेगेटिवली चार्ज AgCl collider particle with their primary adsorption layer of chloride. Does the fluorescein remain in yellow green color prior to the equivalence point? तो ये भी आप कह सकते थे कि मतलब इसका पहले कलर क्यों नहीं है, पहले कलर नहीं है इसका रीजन ये कि पहले वहां पर प्रेजेंट था क्लोराइड, क्लोराइड इसको अभी रिपेल कर रहा था, ये एब्जॉर्ब हो ही नहीं पा रहा था, जब एब्जॉर्ब नहीं होगा तब तक उसका कलर नहीं आएगा, तो आपका जब तक AgCl कंप्लीट नहीं बन जाएगा तब तक एंड पॉइंट आपका कलर इंपार्ट नहीं होगा फ्लोरोसिन का. एट द इक्विवेलेंस पॉइंट ऑफ कोलाइडल AgCl पार्टिकल्स अंडरगो द अब्रप्ट चेंज फ्रॉम द नेगेटिव चार्ज टू ए पॉजिटिव चार्ज बाय वर्चू ऑफ Ag+ आयन एब्जॉर्ब इन द प्राइमरी एब्जॉर्प्शन लेयर, द फ्लोरोसिनेट आयन आर स्ट्रांगली एब्जॉर्ब इन द काउंटर आयन लेयर ऑफ AgCl कोलाइड्स गिविंग दिस particles a red color and providing an end point color change from yellow green to red or pink. Procedure kya hai, pehle humne prepare one normal AgCl solution, prepare 0.1 normal AgCl solution and fill in the burette, transfer 25 ml of 0.1 normal AgCl standard solution in conical flask and add 10 drops of fluorescein indicator, add 0.1 gram dextrin to prevent the coagulation of AgCl. अब यहाँ पर एक important और है कि यहाँ पर हम dextrin add कर देते हैं additionally. क्यों? क्योंकि AgCl coagulate हो गया तो indicator adsorb कहाँ करेगा? Where will fluorescinate ion adsorb? तो इसको coagulation को prevent करने के लिए हम उसमें 0.1 gram dextrin add कर देंगे. Now start the titration by drop wise addition of AgNO3 solution burette and continue till the color changes from yellow to pink. Repeat the titration for 3 times and calculate the average value and then determine the concentration of chloride ion and exact normality of HNO3. फिर आप मल्टी वैलेंट कैलकुलेट करके नॉर्मलिटी निकाल सकते हैं. 3 टाइम्स क्यों? क्योंकि एरर को मिनिमाइज करनी है, प्रिसिजन के लिए, प्रिसिजन है कि नहीं एक्सपेरिमेंट्स में, आपको 3 टाइम्स परफॉर्म करना है. 3 टाइम्स की आप एवरेज लेंगे, जितना आपका स्टैंडर्ड AgNO3 का वॉल्यूम कंज्यूम हो रहा है उसका वॉल्यूम का एवरेज लेके आप मिलीक्विवेलेंट N1V1 is equal to N2V2 के फॉर्मूले में पुट कर दीजिए. नेक्स्ट इसका में क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, आप क्लोराइड ब्रोमाइड को डिटेक्ट कर सकते हैं टाइट्रेशन, आप डायरेक्ट टाइट्रेशन कर सकते हैं, पीएच न्यूट्रल पीएच भी होगा, इंडिकेटर नंबर ऑफ इंडिकेटर्स मैंने बताए, डाइक्लोरोफ्लोरोसिन बेसिकली एड्सॉर्प्शन इंडिकेटर का यूज करेंगे, स्टैंडर्ड सॉल्यूशन स्टैंडर्ड AgNO3 सॉल्यूशन यूज करेंगे, कलर कैसा आएगा, अपीयरेंस ऑफ पिंक और रेड कलर एट द एंड पॉइंट. इंडिकेटर्स, इंडिकेटर का थोड़ा डिस्क्रिप्शन देख करके कौन कौन से इंडिकेटर हम यूज करते हैं, उनका केमिकल फीचर्स क्या है, उनका क्या प्रॉपर्टी है. तो पहला जो है यहाँ पर फ्लोरोसिन इंडिकेटर, इंपॉर्टेंट डाइथैलिन ग्रुप consisting fusion of phthalic anhydride with resorcinol in its structure constitution 0.2% solution of sodium salt of fluorosil in water alcohol. हम यूज करते हैं बेसिकली 0.2% सॉल्यूशन यूज करते हैं. फजान एंड ओल रिकमेंडेड 1-2 ड्रॉप ऑफ इंडिकेटर फॉर 10 ml ऑफ न्यूट्रल 0.1 नॉर्मल हैलाइड. इट इज रैपिडली डिकम्पोज्ड बाय लाइट. तो आपको क्या प्रिकॉशन रखना है कि जब आप टाइट्रेशन परफॉर्म कर रहे हैं यूजिंग फ्लोरोसिन तो आपको थोड़ा सा लाइट से प्रिवेंट करना है. लाइट में रखेंगे तो फ्लोरोसिन क्या हो जाएगा, डिग्रेड हो जाएगा. इट कैन बी यूज्ड फॉर क्लोराइड ब्रोमाइड आयोडाइड एंड थायोसाइनेट, चारों तरह के लिए यूज कर सकते हैं. नेक्स्ट प्रिपरेशन ऑफ फ्लोरोसिन कैसे प्रिपेयर करेंगे, सॉल्यूशन डिसॉल्व 0.2 ग्राम फ्लोरोसिन इन 100 ml ऑफ 10% इथेनॉल, 10% इथेनॉल मतलब आप 70 ml इथेनॉल ले लेंगे, 30 ml डिस्टिल वाटर ले लेंगे, क्या बन जाएगा आपका 70% वॉल्यूम बाय वॉल्यूम इथेनॉल बन जाएगा, और
अगर आप सोडियम क्लोरोसिनेट ले रहे हैं तो कैसे बनाएंगे, डिजोल्व 0.2 ग्राम सोडियम क्लोरोसिनेट इन 100 ml ऑफ वाटर। नेक्स्ट, डाइक्लोरोफ्लोरोसिन, इट इज वीकली एसिडिक सॉल्यूशन, कंसीडरिंग थैलिक एनहाइड्राइड एंड मोनो क्लोरोरिसोसिनोल 0.1% सॉल्यूशन इन 70% अल्कोहल और 0.1% सॉल्यूशन एज इंडिकेटर इसको यूज कर सकते हैं। 0.1% सॉल्यूशन 70% अल्कोहल में बेसिकली इसको प्रिपेयर करते हैं एज अ इंडिकेटर। नेक्स्ट इंडिकेटर यूज्ड इन फजान मेथड, अगला इंडिकेटर है इओसिन, इट इज ऑरेंज कलर पाउडर डाई स्पेरिंगली सोलेबल इन अल्कोहल ब्रोमाइड आयोडाइड थायोसाइनेट इवन इन डाइल्यूट सॉल्यूशन में बी टाइट्रेटेड एक्यूरेटली। आप तीनों ब्रोमाइड आयोडाइड और थायोसाइनेट को आप टाइट्रेट कर सकते हो यूजिंग इओसिन इंडिकेटर। उसके बाद फिनोसैफ्रिनिन, इट इज गुड एडसॉर्प्शन इंडिकेटर फॉर टाइट्रेशन ऑफ क्लोराइड एंड ब्रोमाइड सॉल्यूशन, द डाई इज ग्रीन क्रिस्टलाइन प्रोडक्ट व्हिच डिसॉल्व्स इन वाटर टू गेट ए ब्राइट रेड सॉल्यूशन ड्यूरिंग द टाइट्रेशन ऑफ क्लोराइड और ब्रोमाइड विद सिल्वर नाइट्रेट, मोस्ट ऑफ द इंडिकेटर इट एडसॉर्ब ऑन द प्रेसिपिटेट इन इट्स रेड फॉर्म एट द इक्विवेलेंस पॉइंट ऑफ द कलर सडनली चेंजेस टू ब्लू। यहाँ पर जो इक्विवेलेंस पॉइंट है वो डिटेक्ट करेंगे, फिनोसैफ्रिनिन के केस में रेड चेंज हो रहा है ब्लू में। इट इज नॉट यूजफुल इन द प्रेजेंस ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड बिकॉज ऑफ ब्लीचिंग इफेक्ट ऑन द कलर, कलर ब्लीच हो जाता है इन द प्रेजेंस ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड, हम सल्फ्यूरिक एसिड की प्रेजेंस में इसको यूज नहीं करेंगे। गुड रिजल्ट ऑब्टेन ओनली व्हेन हैलोजन प्रेजेंट इन आयनिक फॉर्म, undissociated compounds such as chromic chloride and mercuric chloride can't be analyzed by this procedure। अगर आप chromic chloride का इससे कर रहे हैं, जैसे silver chromate हमने शुरू में बताया था कि mercuric compounds का भी इससे कर सकते हैं, वहां पर mercuric chloride बनेगा, तो उस केस में undissociated compounds such as chromic chloride and mercuric chloride can't be analyzed by this procedure। phenosafranin का यूज करके आप मर्क्यूरोमेट्री को परफॉर्म नहीं कर सकते। द सेम इज ऑफ कोर्स ट्रू ऑफ एनी एडसॉर्प्शन इंडिकेटर मेथड। डाइफिनाइल कार्बाजोन 0.2% अल्कोहलिक सॉल्यूशन ऑफ डाइफिनाइल कार्बाजोन इज यूज्ड एज एडसॉर्प्शन इंडिकेटर इन टाइट्रेशन ऑफ क्लोराइड, ए कलर चेंज फ्रॉम ब्राइट रेड टू वायलेट इज ऑब्टेंड, कलर चेंज ब्राइट रेड टू वायलेट। विथ ब्रोमाइड एंड आयोडाइड The change is from yellow to green and with thiocyanate from pink to blue. Since no color change is obtained in the presence of acid, an acid solution must first be neutralized before titration. अगर आप acidic ले रहे हैं solution, तो आप diphenyl carbazone का use नहीं कर सकते, पहले आपको neutralize करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप color आपको diphenyl carbazone का appear होगा। तो in summary, नेम ऑफ इंडिकेटर आपने देखा एडसॉर्प्शन इंडिकेटर, कौन कौन से एडसॉर्प्शन इंडिकेटर हैं, डाइक्लोरोफ्लोरोसिन हो गया, टाइट्राजिन हो गया, फ्लोरोसिन हो गया, टेट्राब्रोमोफ्लोरोसिन हो गया। एक्सपेरिमेंटल कंडीशन, डाइक्लोरोफ्लोरोसिन के लिए आप पीएच 4.4 से 7 लेंगे, टाइट्राजिन के बैक टाइट्रेशन में यूज करेंगे, फ्लोरोसिन न्यूट्रल और बिकली बेसिक सॉल्यूशन यूज करेंगे, टेट्राब्रोमोफ्लोरोसिन के लिए इथेनोइक एसिड सॉल्यूशन लेंगे, कलर चेंज एट एंड पॉइंट, डाइक्लोरोफ्लोरोसिन में येलो ग्रीन टू रेड होगा, टाइट्राजिन में कलरलेस टू ग्रीन होगा, फ्लोरोसिन में येलो ग्रीन टू पिंक होगा, टेट्राब्रोमोफ्लोरोसिन में पिंक टू रेड वायलेट। लिमिटेशन क्या है, लो बैकग्राउंड लेवल ऑफ नॉन रिएक्टिंग आयंस टू इंश्योर दैट कोगुलेशन डज नॉट अकर। अगर प्रेसिपिटेट कोगुलेट हो रहा है तो आपका इंडिकेटर, पर्टिकुलरली एडसॉर्प्शन इंडिकेटर, वो फुल सरफेस पे एड्सॉर्ब नहीं होगा और आपको एंड पॉइंट एग्जैक्ट पता नहीं चलेगा। तो पहली लिमिटेशन क्या है कि जो आपका प्रेसिपिटेट फॉर्म हो रहा है, इट शुड नॉट बी कोगुलेट, विल नॉट वर्क with very low level and there will not be enough precipitate to allow the color change to be observed। आपका precipitate बहुत minute बनना है।
आपका एडजॉर्प्शन भी बहुत कम होगा। एडजॉर्प्शन अगर कम हुआ तो आप जो कलर चेंज देख रहे हैं वो किस बेसिस पे देख रहे हैं, वो कलर चेंज देख रहे हैं एडजॉर्प्शन के बेसिस पे। तो जब एडजॉर्प्शन ही आपको परफेक्ट नहीं मिलेगा तो आप कलर चेंज डिटेक्ट नहीं कर पाएंगे। मेथड इज पीएस डिपेंडेंट एज द इंडिकेटर मस्ट बी इन द आयनाइज्ड फॉर्म। आपने देखा कि जैसे फ्लोरोसिन है, फ्लोरोसिन फ्लोरोसिनेट आयन के फॉर्म में होना चाहिए। जब तक वो फ्लोरोसिनेट आयन के फॉर्म में नहीं होगा तब तक वो कलर इम्पार्ट नहीं करेगा। तो इसलिए पीएच भी इम्पॉर्टेंट है, एक लिमिटेशन है ऑन इन परफॉर्मिंग द फजांस मेथड। एप्लीकेशन क्या हुआ, इट इज यूज फॉर द एस्टिमेशन ऑफ सोडियम क्लोराइड। इट इज ऑल्सो यूज फॉर द एस्टिमेशन ऑफ क्लोराइड आयन इन बाइनरी मिक्सचर एंड बायोलॉजिकल फ्लूइड्स। मोस्ट इंपॉर्टेंटली बायोलॉजिकल फ्लूइड्स में भी आप क्लोराइड का एस्टिमेशन कर सकते हो। इट इज ऑल्सो यूज फॉर द स्टैंडाइजेशन ऑफ AgNO3 सॉल्यूशन, एस्टिमेशन ऑफ NaCl, एस्टिमेशन ऑफ सोडियम क्लोराइड और एसए ऑफ सोडियम क्लोराइड कैन बी डन बाई मोहर मेथड और फजान मेथड। हेयर यू कैन राइट एनी वन ऑफ द मेथड, आइदर मोहर और फजान मेथड। अगर आपको पूछा जा रहा है क्लोराइड का डिटेक्शन करने के लिए तो आप मोहर मेथड भी लिख सकते हो और फजान मेथड भी लिख सकते हो। आप दोनों में से कोई भी, अगर आपसे एस्टिमेशन पूछा जा रहा है आपका जो भी एग्जामिनेशन है, तो आप दोनों में से कोई भी आप लिख सकते हैं। तो दिस इज द कंपेरिजन ऑफ ऑल द मेथड्स, मोहर मेथड, बुलहार्ड मेथड, मॉडिफाइड बुलहार्ड मेथड एंड फजांस मेथड। एडवांटेज क्या है मोहर्स मेथड का, ये सिंपल है और फॉर एल्केलाइन सॉल्यूशन ओनली, नॉट सुटेबल फॉर आयोडाइड्स। बुलहार्ड मेथड कैपेबल ऑफ डायरेक्ट सिल्वर एंड इनडायरेक्ट हैलाइड एनालिसिस और वेरी क्लियर कलर चेंज। मस्ट बी वन मोलर नाइट्रिक एसिड सॉल्यूशन, सम प्रॉब्लम विथ स्पेसिफिक आयंस और ये बैक टाइट्रेशन बेसिकली, इसलिए टाइम कंज्यूमिंग है। मॉडिफाइड बुलहार्ड मेथड, इट मिनिमाइज द एरर अकर्ड इन बुलहार्ड मेथड ड्यू टू द एडिशन ऑफ नाइट्रोबेंजीन सॉल्यूशन, मस्ट बी वन मोलर नाइट्रिक एसिड सॉल्यूशन। फजांस मेथड कैपेबिलिटी फॉर डिफरेंट पीएच रेंजेस एंड सेलेक्टिविटी विथ डिफरेंट इंडिकेटर्स। डिफरेंट इंडिकेटर डिफरेंट पीएच पर काम करेंगे, इसलिए डिफरेंट डिफरेंट पीएच पर आप इसको यूज कर सकते हैं, सुटेबल अकॉर्डिंगली पीएच के अकॉर्डिंग। डिफिकल्टी विथ डायलूट सॉल्यूशन, शुड नॉट बी अ हाई बैकग्राउंड आयनिक लेवल। तो दिस इज द कंपेरिजन ऑफ ऑल द मेथड, सिंपल कंपेरिजन। These are the references.